anybody can of you can be like that. So I bless you and go ahead, Siddharth. Thank you so much. As promised that before starting this actual session, we'll have like half an hour for those people who are new to the system and they want to learn the basics, they want to learn what the method actually is. And I think that you can learn the basics anytime, and the more you learn them, the more they will help you in understanding this method. So I'll start with a few basics about this method, and then I'll shift gears, and then we'll continue the journey of Brainian. As I have learned from my masters, I'll give you a totally different perspective. And whatever I will be sharing, I have only learned it from our teachers. So let's first try to understand what was the need for Dr. Sehgal to start a new method, to discover a new method. What was actually the problem was that from Dr. Henneman to Dr. Kent to all the masters, even all the professors in our college, everyone used to say that the mind is most important. The mental generals, they are the most important thing. You should give prime importance to the mind. But it was very seldomly used when it came to actual practice. जब एक्चुअल प्रैक्टिस की बात आती थी बहुत कम लोग उसको यूज कर पाते थे एंड देयर वर फ्यू रीजंस दैट वर गिवन फॉर दिस वन वाज दैट हर केस में माइंड के सिम्टम्स मिलते नहीं है बहुत सेकंड वाज कि माइंड के सिम्टम्स लेना मुश्किल है एक रीजन और था कि माइंड के सिम्टम कई बार अनरिलायबल होते हैं पेशेंट सच नहीं बोलता है सो दिस इज वेयर डॉक्टर सहगल डिफर And it was not that Dr. Sehgal ever said ki any other method or any other system is wrong. He just thought that this method which he had discovered is an easy and short way to reach to the core of the patient. He never said that any other method is wrong. So let's go to the aphorism number 6. And I'll tell you where the problem was, why it was difficult to take the mind symptoms. If we see this, the most important thing Sanjay was also talking about, and he always reminds us, is that a physician should be an unprejudiced observer. So by that, Dr. Henneman wanted to point out that we have to note only the changes in the health of the body and of the mind, which can be perceived externally by means of senses. That is to say, he notices only the deviations from the former healthy state of the now diseased individual, which are felt by the patient himself, remarked by those around him, and observed by the physician. So what was happening was, no one was focusing on the last part, which was observed by the physician. Dr. M.L. Sehgal gave a lot of importance to this part, observed by the physician, and he summarized the whole case taking into this, that what the patient says, how he says, what he does, and how he does in front of you. Problem kya thi? Har koi mental symptom extract karne ki koshish karta tha. Kya aapko gussa aata hai? Kya rona aata hai? सिंपैथी अच्छी लगती है नहीं अच्छी लगती है दिस वॉज द वे मेंटल सिम्टम्स वर यूज्ड टू बी टेकन इट वॉज जस्ट अ फॉर्मैलिटी ऐसी आती है एज फार एज आई एम कंसर्न्ड माय कॉलेज मेंटल जर्नल्स का वही हाल था केस टेकिंग में जो ऑर्गेनॉन का हाल था पूरे BHMS में कि बोलते सब थे कि इंपॉर्टेंट है पर पढ़ता कोई नहीं था उसको लास्ट में सिर्फ एक छोटी सी बुक से पढ़ते थे लोग पर कहते सब थे कि ऑर्गेनॉन इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनॉन इंपॉर्टेंट बिल्कुल वही हाल था मेंटल जनरल्स का है ना तो डॉक्टर सहगल ने आपके लिए बहुत इजी रास्ता कर दिया कि जब पेशेंट आपके पास सामने कर रहा है उसकी इंपॉर्टेंस सबसे ज्यादा है ठीक लग रहा है आप लोगों को शायद पुराने लोगों को थोड़ा सा लगे कि रिपीट हो रहा है बट कई बार रिमाइंड कराना जरूरी है
The foremost thing which we ought to take note of is what the patient talks and about what and how he talks. This is very important. Patient ki tone kya hai? Patient ne baat ko kaise kaha? Usne kya words use kiye? This is the most important thing. The words can be the same, but tone uski bahut alag ho sakti hai. And what he does and how he does. This is, he is talking about during sickness. हो सकता है पेशेंट बहुत अच्छा है, बहुत केयर करता है, बहुत ध्यान रखता है, पर जब बीमार पड़ता है तो वो क्या करता है? उसको गुस्सा आता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, किसी की नहीं सुनता. What the patient does and how he does, what he says and how he says. डॉक्टर सहगल ने पूरी केस टेकिंग को, इतनी बड़ी केस टेकिंग को इन चार लाइनों में लिमिट कर दिया कि अगर आप ये इस पर फोकस करें तो आप केस तक जल्दी पहुंच सकते हैं. और ये लेने के बाद आपने इसमें से उन एक्सप्रेशंस को फोकस करना है जो प्रेजेंट, प्रीडोमिनेटिंग एंड परसिस्टिंग है. प्रेजेंट क्या हुआ? जो आपके सामने घट रहा है, जो प्रेजेंटली सिकनेस के दौरान हो रहा है, चाहे वो अपने घर में हो, चाहे आपके क्लिनिक पे हो. परसिस्टिंग वो हुआ जो बार बार परसिस्ट करता है. व्हेन डॉक्टर सहगल टॉक्ड अबाउट परसिस्टिंग, इसमें मियाज़म तक इंक्लूड कर दिया. आपको टाइम लगेगा तो समझने में, जो नए लोग हैं, परसिस्टेंस मतलब जो चलता हुआ आ रहा है, फ्रॉम जेनेटिक्स से लेकर हर चीज उन्होंने इंक्लूड की है इसके अंदर. हर बार सर जब भी बीमार पड़ते हैं इनका यही हाल होता है. बच्चा जब भी बीमार पड़ता है वो ऐसे ही सुस्त हो जाता है, खाना बंद कर देता है. हर बार जो परसिस्ट कर रहा है और प्रेडोमिनेट कर रहा है माइंड के ऊपर. अगर पेशेंट आपके सामने आकर बात अपने दर्द की ना करके अपने हस्बैंड की कर रहा है, इसका मतलब उसके माइंड पे वो प्रेडोमिनेट करना है. तो आपने उसको फोकस करना है, ना कि पेन को. वी हैव टू एड्रेस द पेशेंट, नॉट द सिम्टम्स. कितनी बार मैंने सर के साथ देखा, बिकॉज आई हैव बीन फॉर्चुनेट इनफ दैट आई हैव हैड द चांस टू सी पर्सनली ऑल द थ्री फैकल्टी मेंबर्स, डॉक्टर संजय सहगल, डॉक्टर योगेश सहगल, डॉक्टर प्रेम शर्मा. आई हैव सीन, हमसे गलती कहां होती है केस टेकिंग में? हम कई बार नाम ही नहीं पूछते, एज ही नहीं पूछते, ऑक्यूपेशन ही नहीं पूछते. कितनी बार मैंने देखा है सर को कि कहीं पर ऑक्यूपेशन से ही केस शुरू हो जाता है. आई विल गिव यू अ स्मॉल एग्जांपल. दो दिन पहले मैंने एक केस फोन पे लिया. मैंने पूछा आपका नाम क्या है, जो भी नाम था, एक्स वाई जी, एज. आई आस्क्ड व्हाट इज योर ऑक्यूपेशन. सो आई वॉज वर्किंग फॉर द लास्ट 10 ईयर्स, बट मैं 10 महीने से अब काम नहीं कर रही हूं, मेरा बुटीक था, मैंने छोड़ दिया. अगर पेशेंट के लिए इंपॉर्टेंट ना होता तो पेशेंट सिंपल बोल सकता है, सर आई एम हाउसवाइफ. बट उसने मेंशन किया कि सर मैं 10 साल से पहले काम कर रही थी, मैंने काम छोड़ दिया. सो यू हैव टू आस्क हर, क्या ऐसा हुआ जो उसने काम छोड़ा? देयर इज अ रीजन पेशेंट ने उस बात को मेंशन किया आपके सामने. एंड दैट्स व्हाट डॉक्टर सहगल सेड. अगर आप इसको थोड़ा सा आप बुक्स में जाएंगे पढ़ेंगे, आई एम नॉट गोइंग इनटू डीप हिस्ट्री कि सर कहां से कैसे पहुंचे. व्हाट ही राइट्स, इन मेनी केसेस वन फाइंड्स दैट दीज एक्सप्रेशंस, ये जो परसिस्टिंग प्रीडोमिनेटिंग एक्सप्रेशंस हैं, दीज रिप्रेजेंट द इमोशनल स्टेट ऑफ अ मैन. इट इज द डिस्टर्बेंस in the being of a person under the influence of sickness, which finds an outlet through his will and actions in his own version. Jo wo bol raha hai, ye sickness ke influence usse bulwa rahi hai, and it's an outlet through his will and actions that is finding a way out through his versions. Jo bhi patient aapke samne bol raha hai sickness ke dauran, uska koi reason hai. Hota kya tha, hum usko pehle ignore करते थे. डॉक्टर सहगल ने सारा फोकस इस पे शिफ्ट कर दिया. पेशेंट ने आपसे अपॉइंटमेंट कैसे ली, पेशेंट ने आपसे बात कैसे करी, पेशेंट आपके साथ क्लिनिक में एंटर कैसे किया. डॉक्टर सहगल ने इतना अच्छा हमारे को समझाया. एंड थ्रू डॉक्टर संजय आई हैव सीन कितनी बार पेशेंट आपके पास आया कैसे और लास्ट में गया कैसे, इसके ऊपर दवा बदल दी जाती है. बिकॉज दीज आर द टू वे very important clues.
पेशेंट ने क्लिनिक में एंटर कैसे किया और बाहर कैसे गया हो, है ना। पहले लोग इस चीज को बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी। तो जो नए लोग हैं, प्लीज, डॉक्टर एम एल सहगल हमेशा कहते थे, फॉलो मी ब्लाइंडली देन डोंट फॉलो मी ब्लाइंडली। आप पहले इसको सुने, जाएं क्लिनिक पे अप्लाई करें, वो लगा कैसे, क्या हुआ, वो बाद में समझेंगे। पहले आप उसको अप्लाई करो, आप समझो, क्योंकि सारी ऑर्गेनॉन डॉक्टर सहगल का इतने सालों का जिस्ट इन सेशंस में समझाना मुश्किल है। सो फॉर द न्यू कमर्स, सिर्फ अभी आप इस पे फोकस करें, व्हाट द पेशेंट सेज एंड हाउ ही सेज, व्हाट ही डज एंड हाउ ही डज, एंड इसमें से जो चीज पेशेंट आपके सामने कर रहा है, परसिस्टेंटली कर रहा है और प्रीडोमिनेंटली कर रहा है, उस पर आपने फोकस करना है, और उन एक्सप्रेशंस को आपने रूब्रिक्स में कन्वर्ट करना है जो माइंड सेक्शन ऑफ द रेपर्टरी में है। दूसरा सबसे बड़ा, मेरे को जो लगता है, वन ऑफ द बेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशंस ऑफ डॉक्टर सहगल वॉज दैट हमेशा हमारे को कहा जाता था कि जब आप मेडिसिन देते हैं तो होम्योपैथी एग्रीवेशन होती है, या इनडिस्पोजिशन की बात की थी डॉक्टर हैनेमन ने, डॉक्टर सहगल ने उसको पासिंग फेस का नाम दिया। इंडिस्पोजिशन क्या थी, कई बार ऐसा होता है कुछ सिम्टम ऐसे ट्रिवियल सिम्टम्स होते हैं कि आप खाना खाया, जैसे आप बाहर गए, शादी पे गए, यू एट आउटसाइड, आपका पेट खराब हुआ, बॉडी अपने आप उसको रिकवर कर लेगी, यू डोंट हैव टू गिव एनी मेडिसिन। सेम वॉज विद होम्योपैथिक एग्रीवेशन, डॉक्टर सहगल ने उसको नाम दिया एक्सपल्शन का, कि जैसे ही राइट मेडिसिन जाएगी, द फर्स्ट फील शुड बी द पेशेंट को एक अच्छी फील आनी चाहिए। जैसे ही आपने करेक्ट सेमिलिमम सेलेक्ट किया, देयर शुड बी अ गुड फील दैट द पेशेंट शुड गेट, एंड वंस द पेशेंट गेट्स दैट फील, बॉडी स्टार्ट्स रिपेलिंग द टॉक्सिन्स थ्रू सम एक्सपल्शंस। अब होता क्या था, हमें सब कहते थे होम्योपैथी एग्रीवेशन आएगी या इनडिस्पोजिशन है, आपको वेट करना है, पर कब तक वेट करना है, कितना वेट करना है। तो ये डॉक्टर सहगल का कॉन्ट्रीब्यूशन था कि उन्होंने बताया कि जितने भी ये पासिंग फेसेस होंगे, दे विल ऑलवेज कम इन ऑड नंबर ऑफ डेज। डॉक्टर संजय इसको इतना अच्छे से समझाते हैं हमारे को, इफ यू सी द हैंड, ये आप पेशेंट को अगर समझाएंगे तो पेशेंट भी आप में कॉन्फिडेंट फील करेगा। अगर वो 3 दिन की साइकिल है तो फर्स्ट डे विल बी लेस, सेकेंड डे विल बी द पीक, थर्ड डे द पेशेंट विल बी आउट, एंड इट इज ड्यूरिंग द सेकेंड डे जो पेशेंट आपको फोन करता है, तंग करता है, और यहीं पे हमारे से गलती होती है, हम उसको मेडिसिन दे देते हैं। एंड इफ इट्स अ 5 डे साइकिल, फर्स्ट डे कम, सेकेंड डे थोड़ा ज्यादा, थर्ड डे पीक आएगी, इस पीक वाले दिन हमने उसको दवाई नहीं देनी है। हमें कैसे पता चलेगा कि होम्योपैथी एग्रीवेशन हो रही है या डिजीज प्रोग्रेस कर रहा है? एक, इट विल कम इन ऑड नंबर ऑफ डेज, सेकेंड, आपने पेशेंट की एनर्जी लेवल और उन सिम्टम्स को देखना जिसपे आपने दवाई दी थी। डॉक्टर सहगल कहते थे, बुखार, डायरिया, पेन, ये आपके फ्रेंड्स हैं, दीज आर नॉट द एनिमी। फोकस कहाँ होना चाहिए, पेशेंट पे। अगर बुखार होता ही नहीं तो पता कहाँ से चलता कि आपको कोई सिम्टम है, कोई बैक्टीरिया आया, कोई वायरस आया बॉडी में आपकी, तो बॉडी ने अपना टेम्परेचर रेज किया, दैट इज द डिफेंस ऑफ योर बॉडी। तो बुखार उतारना आपका सोल्यूशन नहीं है। होता क्या है, जैसे ही हमने दवा दी, मेडिसिन दी, हमारा फोकस होता है बुखार नीचे आए। आपकी मेडिसिन देने के बाद, इसी को डॉक्टर हैनेमन ने कहा कि होम्योपैथी एग्रीवेशन, अगर बुखार बढ़ भी गया पर पेशेंट ने आपके खाना मांग लिया, उसको भूख लग गई। सिद्धांत सर, ये अच्छा साइन। सिद्धांत सर, ग्रुप में बहुत मैसेजेस आ रहे हैं, आवाज नहीं आ रहा है, ऑडिबल नहीं है। आप सबके ग्रुप में मैसेजेस जो आ रहे हैं ना, उन्होंने अपना ऑडियो कनेक्ट नहीं, आपका आपका ऑडियो नहीं, हां उनको मैसेज कर देता हूं मैं। हां उनको मैसेज करो कि उनका ऑडियो, या एलएल मैसेज है, मैं उनको ऑडियो का करता हूं। या ना, वो डिजीज प्रोग्रेस कर रहा है, द फोकस शुड बी द पेशेंट, नॉट द सिम्टम्स। आपने दवाई दी, बुखार कम हो गया, लेकिन पेशेंट और डल हो गया, पेशेंट की भूख कम हो गई, ये नेगेटिव साइन है, मेडिसिन गलत डायरेक्शन ले गई है। अब आप इसको चाहे कैंट्स ऑब्जर्वेशन से रिलेट कर दें, आपको हर चीज मिलेगी। डॉक्टर सहगल नेवर ड्रिफ्टेड अवे फ्रॉम व्हाट डॉक्टर हैनेमन, डॉक्टर कैंट वाज सेइंग, ही ओनली थॉट दैट दिस इज अ मेथड व्हिच कैन हेल्प यू रीच टू द सिमिलिमम फास्टर, which can help you reach to the simulacrum in an accurate way. He never deviated from the 7 cardinal principles of what homeopathy is.
and he was a very flexible man. He never said that you cannot follow any other method. So please, आप समझ रहे हैं? सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन था कि हमें पता कैसे चलेगा कितनी देर वेट करें, कितनी देर हम दवाई ना दें. सो हमेशा आपने याद रखना है, इट विल बी एन ऑड नंबर ऑफ डेज. अगर वो एग्रेवेशन है, इफ इट्स अ प्लेटो, दैट मींस अब स्टक हो गया है केस. यू नीड अ न्यू रेमेडी और यू नीड अ रिपीटेशन ऑफ द रेमेडी. यू नीड टू इंक्रीज द पोटेंसी ऑफ द रेमेडी. इट्स अ प्लेटो, इट्स अ स्टैटिक स्टेट फॉर 3-4 days. दैट मींस अब केस स्टक हो गया है. इफ इट्स अ एग्रेवेशन or if it's a passing phase, it will come in odd number of days like a wave and it will go on its own. उस समय repeat करने की ज़रूरत नहीं है आपको. आप लोग मेरे साथ हैं? Can you follow me? ये बहुत important है नए लोगों के लिए कि कैसे इस method में कब wait करना है, कब नहीं wait करना है. Dr. Sanjay, आप इसमें थोड़ा सा please add करेंगे कुछ, because it will be more clearer to them. Right. So आप अभी बिल्कुल ठीक बता. Have you seen the wave? When a wave comes in the sea, it comes and goes and passes away. Comes and goes and passes away. So it will be the aggravation portion, and that is the reaction of your body. When it is rearranging, Dr. Sehgal said, it is rearranging. When arrangements are going made right, there will be some cleaning, some process has to be settled. A plateau means, when patient says for last 4 days, 3 days, it is the same state. I had a fever 104 every day. Everything is bad in the same shape. It is stuck. Sir, kuch hil nahi raha hai. Hil nahi raha means there is no movement at all. You put a tab on a computer. Aap usko pick karte hain. Aapko lagta hai abhi cursor move kar raha hai. To aap next command wo nahi lega. But when it comes to a stop, then you need to pick it. Similarly, you will see that in this state where patient needs a medicine and it is not going off, wo kya ban gaya? Again, wo persist kar gayi. Wo fluid jo aapne kiya tha, you made with your remedy the situation fluid and it will pass away. But when it gets stuck, then it again takes Dr. Sehgal's 1P called, now it persists. 5 din se sir, wahi halat hai. Jo 20% aram aapki dawa se pehli baar aa gaya tha, वो पिछले एक हफ्ते से नहीं आ रहा है. सो थिंग्स गॉट स्टक. अब समझ, अब किक लगानी है. अब आपको सोचना है, दवाई बढ़ानी है, कम करनी है, चेंज करनी है. समझ रहे हैं मेरी बात? जब चीजें रुक जाएं, स्टैटिक, नो मूवमेंट, नो एनीथिंग विच डजंट मूव इज अ साइन ऑफ डेथ. क्या जानते हैं लिविंग एंड नॉन लिविंग में क्या फर्क है? दे मूव, सो देयर इज अ लाइफ. सो वंस विद योर मेडिसिन you animate the body and it starts functioning, anything will pass off and it will take time to reset, right? Jahan wo aake ruk jaye, us state pe aapne dobara hit karna. Thank you. Clear hai? Please samjhiyega. Isliye Dr. Sehgal ne sara focus kiya ki ladai hamari vitality se hai. Agar aap abhi corona virus bhi dekhen, covid-19 dekhen, abhi bhi kitne log, jo log अफेक्ट हो रहे हैं, या तो उनकी इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है, उनमें से भी जिनकी डेथ हो रही है, दे वर आइदर इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड और दे हैड सम अदर डिजीज. दैट मींस फाइट तो इम्यून सिस्टम से है, ना कि वायरस से. आप जाकर अगर 6th अफोरिज्म का फुटनोट पढ़ेंगे, डॉक्टर हैनिमन कब लिख गए इस बात को, इतने सालों पहले वो लिख गए, एंड ही वॉज एक्चुअली मैन ऑफ मॉडर्न मेडिसिन. उन्होंने एक्चुअली 6th अफोरिज्म के फुटनोट में ये बात लिखी है कि आई एम सरप्राइज्ड कि आज के जितने डॉक्टर्स हैं, व्हाट आर दे सर्चिंग फॉर, व्हिच मॉर्बिड ऑर्गेनिज्म दे आर सर्चिंग फॉर व्हेन द सिम्टम्स आर इन फ्रंट ऑफ देम, व्हाट आर दे सर्चिंग फॉर, और कितना सर्च करेंगे उसके लिए. तो लड़ाई इम्यून सिस्टम से है आपकी दवा. इसलिए डॉक्टर हैनिमन ने जब कहा कि एग्रेवेशन होती है, दैट मींस कहीं ना कहीं वाइटैलिटी जिंदा है. आपको आपकी बॉडी में कोई वायरस आया, कोई बैक्टीरिया आया, आपकी बॉडी ने टेम्परेचर एकदम हाई राइज टेम्परेचर आपकी बॉडी में आया, दैट मींस आपकी बॉडी में वाइटैलिटी है रिएक्ट करने की. आप देखिए जितने भी ऑल दोज डिजीजेस लाइक कैंसर, टीबी, दे हैव लो ग्रेड फीवर्स बिकॉज आपका इम्यून इतना वो कम हो जाता है कि योर बॉडी इज नॉट एबल टू रिएक्ट एंड यू गेट लो ग्रेड फीवर्स. उससे ज्यादा अच्छा साइन है यू हैव अ हाई ग्रेड फीवर विद अ स्ट्रॉन्ग वाइटैलिटी. दैट इज व्हाट द थर्ड
observation of Kent was that the aggravation should be rapid, short, and it will last either ending in what was an acute disease, which ends either in recovery or death. अगर आपकी बॉडी में स्ट्रेंथ होगी तो उसको रिकवर अपने आप कर लेगा. तो प्लीज, गलती हमारे से यहीं पे होती है. लड़ाई फीवर से नहीं है, डायरिया से नहीं है, पेन से नहीं है. आर फोकस शुड ऑलवेज बी द पेशेंट. एंड थ्रू दिस मेथड डॉक्टर सहगल ने पेशेंट को पहुंचने का रास्ता हमें दिखाया. वो मैं फिर से रिपीट करूंगा नए लोगों के लिए. व्हाट द पेशेंट सेज एंड हाउ ही सेज, व्हाट ही डज एंड हाउ ही डज. And this is during the sickness. General nature की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग. हाँ, if there is something that is the part of his nature and that continues and persists even during sickness, then it becomes very important. अगर एक लेडी जिसको सफाई पसंद है वो बीमारी में भी नहीं लेट सकती सफाई के बिना, तो उसकी इंपॉर्टेंस है. लेकिन अगर पहले वो बीमारी से पहले सफाई करती है, लेकिन जब बीमार होती है तो उसको कोई मतलब नहीं है, देन दैट सिम्टम बिकम्स इमटीरियल जो वो हेल्थ में करती थी अपने. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? इफ एनी सिम्टम ऑफ द जनरल नेचर दैट परसिस्ट ड्यूरिंग द सिकनेस दैट देन इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. आवाज पूछ लो, आ रही है? आर यू एबल टू हियर माय वॉइस? जी, आवाज आ रही है सबको? आप अपना थोड़ा, आपका कैमरे के लिए बोल रहे हैं थोड़ा सा, आप अपना कैमरा जो है. ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर है जो नए लोग हैं? ठीक है, नाउ वील गो बैक टू वेयर वी लेफ्ट. मैं आपको ब्राइनिया जहाँ हमने छोड़ी थी, बिकॉज उसमें कई लोग ऐसे हैं आज जो पिछली बार नहीं थे, तो इसका कंटेक्स्ट उस केस से बिल्कुल नहीं है. वील स्टार्ट अ न्यू जर्नी ऑफ ब्राइनिया एंड वील सी दैट मैंने ब्राइनिया को कैसे समझा, सर ने कैसे लिखा और सर ने क्यों लिखा. विल गो स्टेप बाय स्टेप एंड आई विल शो यू व्हाट ही सेज एंड हाउ ही सेज, हाउ वी अप्लाई दैट. आपको याद होगा दो इंपॉर्टेंट डिल्यूजन, तीन इंपॉर्टेंट डिल्यूजन डॉक्टर संजय ने हमें बताए थे जो ब्राइनिया में थे. डिल्यूजन इज बीइंग इंजर्ड, डिल्यूजन इज बीइंग बीटन, एंड डिल्यूजन बेड इज सिंकिंग. अब बेड सिंकिंग को अभी छोड़ते हैं, वील जस्ट फोकस ऑन दीज टू डिल्यूजन. डिल्यूजन इज बीइंग इंजर्ड एंड इज बीइंग बीटन. एक पेशेंट आपके पास आता है कि सर मेरे को कल से बुखार था या दो दिन से बुखार था, पूरा शरीर मेरा टूट रहा है, आई एम हैविंग सीवियर पेन in my body, दुख रहा है, दर्द हो रहा है. सो इस रूब्रिक को हम लेके जाते हैं, डिल्यूजन इज बींग इंजर्ड. इस बींग का मतलब क्या है? कॉन्टिन्यूसली प्रेजेंटली इंजर्ड हो रहा है. इट कुड बी, कई बार पेशेंट इसके लिए, डॉक्टर सहगल के खूबी क्या थी कि उन्होंने हर रूब्रिक को एक ब्रॉडर सेंस में प्रेजेंट किया. जरूरी नहीं है पेशेंट रिपर्टरी की भाषा बोलेगा. कई बार पेशेंट आपको बोल सकता है मेरे को तंग कर रखा है सर, इस बीमारी ने मुझे तंग कर रखा है, दुखी कर रखा है. दैट कुड ऑल्सो बी टेकन अंडर इन इज बींग इंजर्ड. दो डिल्यूजन थे हमारे पास, डिल्यूजन इज बींग इंजर्ड एंड ही इज बींग बीटन. ये मैंने डॉक्टर सहगल की बुक से लिया. अगर आप फोर्थ वॉल्यूम पढ़ेंगे तो इज बींग इंजर्ड का क्या मीनिंग है? इंजर्ड मीन्स बींग हार्म्ड. Sensation as if the person is continuously being harmed. आप लोगों को स्क्रीन दिख रही है मेरी? You can hear my, see my screen? जी. स्क्रीन नहीं आई, आप ही आ रहे हैं. अब आ रही है? आ रही. Delusion is being injured. Injured means there is a sensation as if the person is continuously being harmed. Commonly patient क्या version use कर सकता है? I am in trouble. The whole body is aching, pains, feeling of nausea, severe headache, etc. As if injuring me. मुझे तंग कर रहे हैं, दुखी कर रहे हैं, दर्द हो रहा है, शरीर दुख रहा है.
is being injured. Continuously process is on. That's why इसमें use किया गया is being injured. Presently वो injured हो रहा है. अब होता क्या है जब ये दो delusions के साथ उसको मन क्या करता है, तीन important उसकी दो उसके important desires हैं, home desire to go and rest desire for. क्या करूं, मुझे दर्द हो रहा है, बॉडी में पेन हो रहा है, घर चलूं और रेस्ट करूं. और चाहता क्या है, क्वाइट वॉन्ट्स टू बी, शांत होना चाहता है. ठीक है, बदन टूट रहा है, दर्द हो रहा है, एंड देयर इज अ स्ट्रॉन्ग डिजायर टू गो होम एंड डिजायर फॉर रेस्ट एंड क्वाइट वॉन्ट्स टू बी. डॉक्टर सहगल ने हमें बताया था डिजायर और वॉन्ट में क्या फर्क होता है. Want is a strong desire. Want is a must. Desire is a wish that may or may not be fulfilled. उसकी इच्छा है मैं जाऊं और रेस्ट करूं, घर जाऊं, मिले ना मिले वो अलग बात है. अंदर से क्या इच्छा है, घर जाऊं, रेस्ट करूं और शांत हो जाऊं. Quiet wants to be and not to be disturbed. डॉक्टर सहगल जो चले थे ब्राइनिया के लिए को यहां से चल, disturbed averse to being and fear of suffering and fear of poverty, ये दो उन्होंने सबसे important fears उनके इसके बताए थे ब्राइनिया के. चाहता क्या है, घर जाऊं, रेस्ट करूं, शांत हो जाऊं, डिस्टर्ब कोई ना करे. this is what the patient is doing during sickness. पर होता क्या है, जैसे ही बेड में जाता है, अगर हम तीन एंग्जाइटी की कंपेयर करें, एंग्जाइटी इन बेड, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस एंड एंग्जाइटी कॉजलेस. पर जैसे ही लेटता है बेड में, चिंताएं उसको घेर लेती हैं. किस चीज की, बिजनेस की, एंड इट इज कॉजलेस. सिर्फ अगर ये तीन एंग्जाइटी से हम मिलाएं तो वी आर लेफ्ट ओनली विद ब्राइनिया. आप समझ पा रहे, प्लीज इसको दे. डॉक्टर तुलपुले यू आर हेयर, सर. हेलो डॉक्टर तुलपुले, डॉक्टर कुलकर्णी. तुलपुले सर नहीं है, कुलकर्णी सर है जी. डॉक्टर कुलकर्णी, हेलो. चलिए कोई नहीं, अगर सिर्फ ये तीन एंग्जाइटीज ही हम मिलाएं तो सिर्फ ब्राइनिया इज द ओनली मेडिसिन दैट इज लेफ्ट. एंग्जाइटी किस चीज की है, एंग्जाइटी इन बेड. जैसे ही बेड पे जाता है, अंदर से इच्छा क्या थी, रेस्ट की, डिस्टर्ब ना होने की और शांत होने की. पर दीज एंग्जाइटीज, जैसे ही बेड में जाता है, दीज एंग्जाइटीज स्टार्ट, एंग्जाइटी बेड एंड एंग्जाइटी अबाउट business and anxiety causeless. देखिए यहां पे delusion is being injured, being beaten. इच्छा क्या थी, घर जाऊं, home desire to go, desire for rest, quiet wants to be and does not want to be disturbed. But जैसे ही bed में जाता है, these anxieties start and this anxiety drives him out of bed. Anxiety driving out of bed and fear of poverty. अब आप देखिए रस्टॉक्स कितनी क्लोज आ गए इसके. It's running parallel. एक beaten की फीलिंग उसमें नहीं है. Fear of poverty. Disturb होने, disturb reverse to being में रस्टॉक्स नहीं है. And fear of poverty नहीं है रस्टॉक्स में. ठीक लग रहा है आप लोगों को, डॉक्टर कुलकर्णी, कैन यू सी? जी जी डॉक्टर कुलकर्णी. हाँ यस सर, बहुत अच्छा चल, नहीं बहुत अच्छा. मुझे एक लगता है संजय सर अगर इंजरी के बारे में थोड़ा सही करेंगे, बहुत अच्छा पढ़ाते.
एक थोड़ा उनका एक बीच में थोड़ा सा एक ये ले लीजिए और भी अच्छा रहेगा। संजय सर से हाँ बाद में चलेंगे ना, लेकिन बहुत अच्छा हो रहा है सर, बहुत अच्छा हो रहा है, यू कंटिन्यू। ठीक है सर, तीन अगर एंग्जाइटीज हम मिलाते हैं, एंग्जाइटी वेडिंग, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस, ऊपर आए थे बीटन और इंजरी, राइट? आपकी पिटाई होती है ना, हर बार पिटाई होने पे इंजरी हो जाए, आई बीन बीटन, सर मेरे को दो चार थप्पड़ लगा दिए, दुखन हुई, टूटन, उसमें दुखन और टूटन है, होता है ना सर, दुख रहा है बहुत, दो सर ने दो थप्पड़ लगा दिए, आई वॉज बीटन बाय माई टीचर, राइट? जरूरी है उसमें इंजरी होती है। अब पिटाई ऐसी जोर से हो गई, पता चला नाक से खून निकला, बोला यार सर आपने तो बुरा मार दिया, अब तो टीचर पे केस हो जाएगा, बीटन तक काम चल सकता था। हेलो, होता है ना, पिटाई होती थी स्कूल में, केन भी पढ़ते थे, डंडे भी पढ़ते थे, हर बार इंजरी हो जाती थी, नहीं होती थी ना, मुझे तो बहुत पड़ी मार, इसलिए याद है, आपके जमाने में मार पड़नी बंद हो गई। So, बीटन में एक टूटने की फीलिंग है कि बदन टूटा है, बड़े लग रही है यार, बड़े दुखी है सर, बहुत काम किया, बदन टूट रहा है, उसमें बदन इंजर्ड नहीं हुआ है, जब आप खूब क्रिकेट खेल के आए तो क्या कहते हो यार आज बदन टूट रहा है सर, तोड़ दिया है इसमें, कैन यू हियर मी, आप लोग सुन पा रहे हैं? हेलो, ठीक है ना, इंजरी में जहां ऐसा हार्म हो जाए लगातार, अगर उसको लगता है मेरे को सर ये हम इंजर कर रहा है, मेरे को नुकसान पहुंचा रहा है, ये ज्यादा डैमेजिंग हो रहा है, जब फीलिंग यहाँ पहुंच जाती है इंजरी में, परम इंजरी कब होती है, जब पीटते पीटते आपने मेरे स्किन को टैर कर दिया, स्किन रप्चर हो गई, ब्लीडिंग शुरू हो गई, तो वो हम उस लेवल का जब पहुंचता है उसको इंजरी की फीलिंग कहा जाती, इज बीइंग इंजर्ड, यार सर इतना नुकसान पहुंच रहा है कि इसने तोड़ दिया, मेरे को सब कुछ ड्रेन कर दिया, निकाल दिया, और ये करती चली जा रही है, बीइंग मींस इट इज अ कॉन्टिन्यूस प्रोसेस। बीटन में जरूरी नहीं कि इंजरी का लेवल पहुंच जाए, ठीक है, प्लीज को समझिएगा, अंदर से फीलिंग इंजर्ड की और बीटन की है, चाहता है, जरूरी नहीं है वो घर जाए या रेस्ट करे, इसलिए डॉक्टर सहगल ने उसका जो किंग पिन रूब्रिक दिया था वो था फियर ऑफ सफरिंग चूजेस द लेसर इविल, उसमें परसिवरेंस है, आप उसका प्लीज माइंडसेट समझिए, ब्राइनिया कैसे चलेगा अगर वो उसको पेन हो भी रहा है, तकलीफ हो भी रही है, वो ये पहले देखेगा क्या जाने में ज्यादा फायदा है या रुकने में ज्यादा फायदा है, अगर उसको लगता है कि अगर मैं घर जाता हूँ रेस्ट करता हूँ, सर मैं अगर आज रेस्ट कर लूं दो दिन मेरे आगे के पांच दिन बच जाएंगे, मैं अगर आज दो दिन रेस्ट कर लूं तो मुझे आगे के पांच दिन बच जाएंगे क्योंकि सफरिंग मेरी ज्यादा है, तब वो घर जाएगा, पर यहां भी वो दो चीजें कर गया, बार्गेनिंग और बिजनेस, इसमें भी बार्गेनिंग कर गया कि अभी दो दिन मैं रेस्ट कर लूं ताकि मेरे आगे के पांच दिन बच जाएं, आप समझ रहे हैं, ब्राइनिया तभी अपना काम छोड़कर घर की तरफ जाएगा जब उसको लगेगा कि मैं वहां रेस्ट करने से मेरे आगे के पांच दिन बच जाएंगे। सर सीजन स्टार्ट होने वाला है मंडे से, मैंने सोचा मैं सैटरडे संडे रेस्ट कर लूं, मंडे से दिवाली का सीजन स्टार्ट है, मेरी दुकान तब बंद हो गई तो क्या होगा, तो बेटर है मैं अभी रेस्ट कर लूं। तो यहां भी दो चीजें हो गई, यहां भी वो बार्गेन कर गया, यहां भी बार्गेनिंग हुई, उसने पांच की जगह दो दिन में ही काम निपटा लिया और बिजनेस कर लिया यहाँ पे भी। व्हाट इज बार्गेन? बड़ी सिंपल भाषा में बच्चों से पूछो, आप सिंपल भाषा में बच्चों से पूछो व्हाट इज बार्गेन, आपने नहीं बताना, बच्चों से पूछो, आपके निशान जो बैठे हैं, व्हाट इज बार्गेन, वर्ड आ रहा बार एंड गेन, सो देयर इज सम गेन, है ना, बार्गेन इटसेल्फ, This word contains a word called gain. Bar के साथ gain, gain कुछ मिला। तो यार सर आधा मिला, अधूरा मिला, कुछ तो मिला, bar gain की। समझना कितनी सुंदर इंग्लिश है ये। And in this situation, I gained something. तो उसने बोला सर पांच सात की जगह चलो पांच दिन का तो बना राशन, अगले पांच दिन तो कमा लेंगे, तो कुछ तो gain करके आए, total loss नहीं किया, अच्छा बिजनेसमैन कौन है,
पूरी जाति देखकर आधी लियो बचाएगी। जो पूरा जा रहा था नुकसान हो जाता, सो बोला सर बारिश आ गई, फसल काट के रखी थी, फटाफट बचा के रख लिया, कुछ तो बचा। ये बार गेन है, ऐसे प्राइनिया ही चलेगा। उसका दिमाग का कैलकुलेशन यही कह रहा है कि कैसे मैं दो दिन अगर रेस्ट भी कर लूं, क्योंकि सफरिंग ज्यादा है। प्लीज, इसलिए डॉक्टर सहगल ने पूरा ब्राइनिया का किंगपिन रूब्रिक बना दिया, फियर ऑफ सफरिंग चूजेस द लेसर इविल। व्हाट अ ब्राइनिया डज इज ही चूजेस दैट प्रॉब्लम व्हिच विल कॉज हिम लेस सफरिंग। इंजेक्शन, अगर इंजेक्शन से बच सकता हूं और काम पे जा सकता हूं तो इंजेक्शन बेटर है या प्रॉब्लम बेटर है? खुजली बेटर है, खुजली से सफरिंग ज्यादा हो रही है या बर्निंग से सफरिंग ज्यादा हो रही है, वो इस हिसाब से चूज करेगा। चूज़ द लेसर इविल में ये भी डॉक्टर सहगल ने एग्जांपल दिया है किसी पेशेंट का कि उसको स्किन पे इरप्शन थी, उसको इचिंग इतनी ज्यादा थी और बर्निंग भी थी। वो कहता था सर मैं ऑइंटमेंट नहीं लगाता। सर पूछते भी थे तो ऑइंटमेंट क्यों नहीं लगाता, क्योंकि वो कहता सर ऑइंटमेंट लगाने से मेरी बर्निंग बहुत ज्यादा बढ़ती है, तो इचिंग कम भी हो जाए लेकिन मेरे से बर्निंग सहन नहीं होती। तो इसमें भी वो क्या कर रहा है, चूजेस द लेसर इविल। तो इसलिए डॉक्टर सहगल ने किंग पिन रूब्रिक उसका बनाया, फियर ऑफ सफरिंग चूजेस द लेसर इविल। रेस्ट और बिजनेस, अभी रेस्ट करने में फायदा है या बिजनेस में फायदा है? अगर मैं आज दो दिन दुकान बंद कर लूं, मेरे आगे के पांच दिन जब सीजन के बचते हैं तो रेस्ट कर लेगा। इज इट क्लियर? तो था क्या, इंजर्ड हो रहा था, बीटन हो रहा था, इच्छा थी घर जाने की, रेस्ट करने की, वॉन्ट्स टू बी क्वाइट, कोई डिस्टर्ब ना करे, बट जैसे ही बेड में जाता है दीज एंग्जाइटी स्टार्ट, एंग्जाइटी बेड इन, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस, एंग्जाइटी ड्राइविंग आउट ऑफ बेड, बिकॉज नीचे कोर पे क्या पड़ा है, फियर ऑफ पॉवर्टी एंड फियर ऑफ सफरिंग। ये दोनों चीजें रस्टॉक्स में नहीं है। Can you see this comparison? जब भी आप कोई चार्ट खोलें, आप देखें फियर ऑफ पॉवर्टी और फियर ऑफ सफरिंग रस्टॉक्स में नहीं है। नक्स वामिका उसमें आ रही है, उसमें फियर ऑफ पॉवर्टी है, सफरिंग नहीं है, इंजर्ड नहीं हो रहा है नक्स वामिका। नक्स वामिका भी डिस्टर्ब नहीं होना चाहता, क्वाइट चाहता है, उसको भी एंग्जाइटी है बेड में और बिजनेस की एंग्जाइटी है। बिकॉज कोर पे ब्राइट के क्या है, फियर ऑफ पॉवर्टी एंड फियर ऑफ सफरिंग। अब समझना, वो गया घर, अगर चला भी गया बेड में गया, ये एंग्जाइटीज अब शुरू हो जाएंगी। दिस एंग्जाइटीज विल ड्राइव हिम आउट ऑफ बेड। ही विल ट्राई टू परसिवर, बट अब क्या होगा, डिल्यूजन, द बेड इज टू हार्ड। अब समझ रहे हैं बेड हार्ड कैसे लगना शुरू हो जाएगा, बिकॉज द मोमेंट ही गोज टू his bed, these anxieties start. That's why there is a delusion. ये मर्फी में मिलेगा आपको, मर्फी रिपर्टरी में मिलेगा, सिंथेसिस में नहीं है। Delusion, bed is too hard. Same bed, bed क्या होता है, bed is that, डॉक्टर सहगल ने बताया था bed क्या है, मेरा comfort, जिसमें मुझे comfort मिलता है। वो जो लड़की का केस डॉक्टर प्रेम शर्मा ने बताया, उस केस में अगर आप देखो, उसको अपना घर घर नहीं लगा, वो बेड नहीं लग रहा था। जैसे हम लोग सेमिनार में जाते हैं या होटल्स में जाते हैं, तीन या चार दिन के बाद अपने घर के बेड की याद आने लग जाती है, वी स्टार्ट मिसिंग आवर ओन बेड। वो बेड कंफर्ट होटल का भी नहीं दे पाता जो कंफर्ट आपको आपके घर के बेड में मिलता है। डिल्यूजन, बेड इज टू हार्ड, बिकॉज बेड में जाते ही ये सारी एंग्जाइटीज अबाउट बिजनेस ये सब शुरू हो जाता है। बट स्टिल ही ट्राइज टू परसिव एंड दीज एंग्जाइटीज कंपेल्ड हिम टू डू समथिंग। ये सर ने उसने रूब्रिक दिया, इसलिए वो एस्केप करता है विंडो से, बिकॉज नाउ द बेड हैज बिकम टू हार्ड फॉर हिम। तो कुछ करना पड़ेगा सर, मैंने चार दिन वेट की, आपने कहा था, मैंने कोई पेन किलर नहीं ली, क्योंकि वो घर क्या सोच के आया था, अब फिर वहीं चलिए, वो घर सोच के
क्या आया था कि मैं दो दिन रेस्ट कर लूं तो मैं मंडे से काम पे जा सकता हूं। अब संडे की रात भी बीत गई, अभी भी पेन में आराम नहीं आया, कल सुबह दुकान पे जाना है, दुकान खोलनी है। अब ये सारी एंग्जाइटीज उसको कंपेल करेंगी क्या करने के लिए, टू एस्केप फ्रॉम विंडो, जो डॉक्टर संजय ने उस दिन आपको लिया। अब ये सब सीनियर्स के लिए है। अगर तीन इसके देखें, डिलीरियम एंग्जियस बिजनेस, डिलीरियम एंग्जियस अबाउट द फ्यूचर, एंड डिलीरियम जंप्स सडनली फ्रॉम बेड। ब्राइनिया इज अ सिंगल मेडिसिन, आप समझ रहे हैं। दीज एंग्जाइटीज दे गो टू द स्टेट ऑफ डिलीरियम, डिलीरियम एंग्जियस बिजनेस, डिलीरियम अबाउट द फ्यूचर, एंड दीज डिलीरियम force him to escape from the bed suddenly. इसलिए अगर इसके साथ में हम मिला दें delirium business talks off, जी समझ में आ रहा है आप लोगों को? Are you people able to follow me? स्टार्ट कहाँ से हुआ था? प्रॉब्लम में है, तकलीफ में है, इंजर्ड हो रहा है, चाहता क्या है? व्हाट ही वांट्स, होम डिजायर टू गो, क्योंकि रेस्ट चाहता है, क्वाइट चाहता है। पर जैसे ही बेड में जाता है, दीज एंग्जाइटी स्टार्ट, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस, एंग्जाइटी बेड इन, एंड एंग्जाइटी ड्राइविंग हिम आउट ऑफ बेड, और सारे डिलीरियस स्टेट तक जा सकता है। डिलीरियम एंग्जियस बिजनेस अबाउट, delirium about the future, and delirium jumps up suddenly from bed and escapes. इसलिए window से escape कर जाएगा जो delirium में एकदम से bed से jump कर रहा है, that's why he can escape from a window. जी क्या है डॉक्टर तुलपुले, क्योंकि आप ही दिख रहे हैं मुझे स्क्रीन पे। An escape attempts to from the window. फिर से रिपीट करूँ, सर ने क्या बताया था? विंडो क्या? वो छोटे से रास्ते से निकल जाएगा, पूरा एंटीबायोटिक ना खाकर वो छोटी पैरासीटामोल से काम चला लेगा। यहाँ भी वो बार्गेनिंग करी, समझना, ये भी बार्गेनिंग थी। उसने पूरा एंटीबायोटिक का 5 दिन का कोर्स ना कर दो दिन में ही काम चला लिया। यहाँ भी बिजनेस कर गया, यहाँ भी बार्गेनिंग कर गया। और डॉक्टर के पास भी नहीं गया भाई, उसने केमिस्ट से ही दवाई ले ली कि शायद उसके पास जाऊंगा, फीस लगेगी, एक पेन किलर दे दे, यहीं से काम चला लेते हैं। तो बोला भी प्रॉपर ट्रीटमेंट ही कर लेते सर, वो सर दवाई तो डॉक्टर साहब ने वही लिखनी है, 200 फीस लेंगे और केमिस्ट के पास भेज देंगे। तो केमिस्ट के पैसे भी दो, डॉक्टर के भी दो, तो इससे अच्छा अपना एक पेन किलर लो, काम चला। आप समझ रहे हैं? आप पूरी तो मैंने मानी नहीं थी, 5 दिन का कोर्स तो सर मैंने करना नहीं था ना, क्योंकि होम्योपैथी ट्राई करनी थी, फिर तो मैं फिर होम्योपैथी करनी थी, तो आपके साथ परसिवियर करना था, इसलिए वो डॉक्टर के ना जाके केमिस्ट कौन है, वो भी तो एक छोटी विंडो है, प्रॉपर रूट नहीं है। और पूरी अगर डॉक्टर तो लिख देगा 5 दिन की दवाई, अब खानी भी नहीं, क्योंकि मैंने तो सिर्फ आज रात का काम निकालना है, कल से तो शाम को आपके पास फिर आ जाना है। पेशेंट ने क्या किया और कैसे किया ड्यूरिंग सिकनेस। पहले उसने कोशिश करी, वो काम पे बैठा रहे, ना जा पे, वहां भी परसिवरेंस थी। जब उसको लगा कि अब बीमारी या तकलीफ इतनी बढ़ गई है कि अगर मैं आज घर नहीं गया तो मेरे आगे 5 दिन की छुट्टी हो जाएगी, देन ही विल गो। बट जैसे ही जाता है बेड पे, जाते ही दीज एंग्जाइटी स्टार्ट क्रीपिंग इन, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस, एंग्जाइटी बेड इन, एंड दीज एंग्जाइटीज ड्राइव हिम आउट ऑफ बेड। एंड यू कैन सी द एक्सटेंट, सिर्फ एंग्जाइटी तक लिमिट नहीं है, दीज कैन गो टू द स्टेट ऑफ डिलीरियम, delirium anxious business,
delirium, anxious about the future. And point is, both are the first head rubric is delirium. Then the word is anxious is there. It's not delirium business or delirium about the future. It's delirium anxious about the future. आप देखेंगे ब्राइनिया के अंदर, अगर आप देखें ब्राइनिया में कोई एंजाइटी नहीं है, फैमिली को लेकर कोई एंजाइटी नहीं है, बच्चों को लेकर, अदर्स को लेकर. एंजाइटी फैमिली अबाउट हिज, कहीं आपको ब्राइनिया नहीं मिलेगी. एंजाइटी अबाउट चिल्ड्रन, आपको यहां भी ब्राइनिया नहीं मिलेगी. एंग्जाइटी फॉर अदर्स, कोई और एंग्जाइटी नहीं है इसमें ऐसी, एक्सेप्ट फॉर बिजनेस. दैट्स व्हाई इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ब्राइनिया. और बिजनेस को डॉक्टर सहगल ने सिर्फ पैसा या उसमें लिमिट नहीं किया है. पेशेंट बिजनेस की बात कैसे भी कर सकता है. सर आपके पास दवा लेने आए हैं, फायदा क्या, मेरे को क्या फायदा मिला, मैंने अपना टाइम लगाया, एफर्ट लगाया, पैसा लगाया, रिटर्न क्या आया. बिजनेस क्या है, जिसमें मैं कुछ इन्वेस्ट करूं तो प्रॉफिट आए, मेरा फायदा क्या. तो जरूरी नहीं है बिजनेस की बात, पेशेंट सिर्फ अपने बिजनेस को रिलेटेड ही कर सकता है, वो आपसे बात भी कर सकता है. डॉक्टर सहगल का अगर आप फोर्थ वॉल्यूम में पढ़ेंगे टॉकिंग ऑफ बिजनेस, उसमें उन्होंने एग्जांपल जो दिया है कि एक आदमी है, वो कहता है सर मैं लोगों से बात ही इसलिए करता हूँ कि मैं जानना चाहता हूँ कि मुझे क्या मिल सकता है उसके अंदर, जो मैं अपने बिजनेस में अप्लाई कर सकूँ, अपने काम में अप्लाई कर सकूँ. तो लोगों को लगता है शायद मैं चिंता करता हूँ, सर मैं चिंता नहीं करता, मैं बातों से जानना चाहता हूँ कि मुझे और क्या मिल सकता है जो मेरा मेरे से लोग कह रहे हैं, जो बात कर रहे हैं. टॉकिंग ऑफ बिजनेस, बड़े से बड़े बिजनेसमैन के पास अगर एक छोटा आदमी अपना सुझाव लेके जाता है तो पूछता है ऑलराइट व्हाट इज इन दिस फॉर मी, भाई इसमें मेरा क्या फायदा, व्हाई शुड आई, सर मेरे से पार्टनरशिप कर लीजिए. बोला क्यों, मेरा क्या फायदा. आप समझते हैं, जो आदमी आपसे हर बात के लाइन क्या लगाएगा, मेरा क्या फायदा. डॉक्टर सिन्हा ने ये मुझे बताया तो सुबह भूल गए, इन्होंने मुझे क्या कहा कि आदमी आपसे पेशेंट बात करता है, सर बताइए ना मैं आऊं दवाई खाऊं तो मेरा क्या फायदा. जो अपने फायदे की बात करता है ये बिजनेस के टर्म्स में बात कर रहा है, इज टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ बिजनेस. उसकी परिभाषा बिजनेस के आसपास आ रही है. सर आई आई कम टू कॉर्पोरेट, सर मैं आ जाता हूं सुनता हूं, सर मेरा क्या फायदा होगा. कीर्तन पे चलते हैं, सर वहां भी कुछ फायदा होगा ना. राम नाम बुला करो, उसमें तो कुछ फायदा ही है, नुकसान किस बात. तो वहां राम नाम इंपॉर्टेंट नहीं हुआ, रिलीजन इंपॉर्टेंट नहीं हुआ, फायदा इंपॉर्टेंट हो गया भाई. सर पैसा तो लगेगा नहीं, टाइम भी पास हो जाएगा, दोपहर में करना भी कुछ नहीं, दो घंटे वहां चलेंगे, कुछ तो फायदा होगा. तो वहां रिलीजन नहीं आया, वहां धर्म नहीं आया, डिस्कोर्सेस नहीं आए, वहां फायदा आया गया. मैंने कई लोग ऐसे पाए हैं जो फ्यूनरल्स में भी इसलिए जाते हैं कि सर वहां गए थे पुराने ग्राहक मिल गए, पुराने क्लाइंट मिल गए. अरे उसकी डेथ हुई थी, वहां फ्यूनरल पे जाएंगे तो तीन चार पुराने क्लाइंट मिल जाएंगे, कस्टमर मिल जाएंगे. तो एक तो फ्यूनरल जाकर नाम भी हो जाएगा कि आए थे, और पुराने कस्टमर भी मिल जाएंगे. सो दिस इज टॉकिंग ऑफ बिजनेस. एंड एम्यूलरेशन किस चीज से मिलती है, डिलीरियम एयर इन ओपन एम्यूलरेट्स. डिलीरियम anxious business, delirium anxious about the future, delirium escape attempts to from suddenly from bed, escape attempts to from a window, and because thodi der ke liye jo usko aaram milta hai, that is in open air. Ye rubric wahi lagta hai jo Dr. Prem ne kal bataya tha, confusion of mind, yawning ameliorates. Yawning mein kya hota hai, fresh air aapke andar jati hai, you get oxygen. Jab aap yawn karte hain, you get fresh air and oxygen. तो थोड़े टाइम में उसके माइंड के डिल्यूजन एंड कंफ्यूजन हटते हैं. व्हाट ओपन एयर डज, उसका वो डिलीरियम और डिल्यूजन
से उसको थोड़े टाइम के लिए बाहर निकालते हैं। एंड नाउ कम्स द नीड होम लीव होम डिजायर टू। जर्नी कहां से शुरू हुई थी? होम डिजायर टू गो। अब बारी किसकी आ गई? होम डिजायर टू लीव होम। अब वापस चलो काम पर। होम, सो दिस इज द फुल सर्कल आई एम शोइंग यू। शुरू कहां से हुआ था? होम डिजायर टू गो, क्योंकि चाहता क्या था? रेस्ट करूं, डिस्टर्ब ना हो, क्वाइट हो जाऊं। इसमें डॉक्टर संजय ने बहुत अच्छा समझाया था गुजरात वाले सेशन में। इसमें दो चीजें हो रही हैं, एक उसकी एंग्जाइटीज और एक उसके डिलीरियम, उसको आराम नहीं करने देते। दूसरा, जब वो घर पे लेटा है, काम पे नहीं जा रहा, तो धीरे धीरे घर वालों की भी चिक चिक शुरू हो जाती है कि यार काम पे नहीं गया, लेटा हुआ है। सो घर पे जाने का, रेस्ट कर, बच्चों के लिए भी लाओगे? दर्द तो रोज ही होते रहते हैं, घुटने का दर्द किसे ने? वाजपेयी को भी था भाई घुटने का दर्द, तो तुम्हें हो गया, कौन सी नई बात हो गई? अब बीवी सुना देती, द वाइफ टेल्स दिस टू हिम। उसे लगा यार ये, और मैं तो रेस्ट के लिए रुका था, टिक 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 शुरू हो गई है, मैंने सोचा था आराम कर लूंगा। अरे पढ़े हो और कुछ नहीं तो कम से कम बर्तन तो उठा दो। अब वो बोलेगा यार बर्तन ही उठाने थे तो मैं काम पे ही चला जाता, पैसे तो आज बर्तन उठाने के पैसे सुना देगी तू। तो अब वही चीज डिस्टर्ब करने लग गई है, बिकॉज उसको क्या चाहिए था? ही वॉज अवर्स टू बींग डिस्टर्ब। वो घर क्यों गया था, रेस्ट क्यों करना चाहता था? बिकॉज ही वॉन्टेड टू बी क्वाइट एंड डिडंट वॉन्ट टू बी डिस्टर्ब। इसमें एक और रूब्रिक था, मैं अभी दे नहीं रहा बिकॉज डॉक्टर सैगल ने वो दिया था, बिकॉज नए लोग काफी हैं। डिल्यूजन सोल्जर्स कटिंग हिम डाउन एंड ऑन बींग कूल एमिलोरेट्स। अकेली दवाई थी ब्राइनिया। मैं आपको निकाल देता हूँ, क्योंकि जब सिर्फ सीनियर्स होंगे तो मैं उसको समझाऊंगा। डिल्यूजन, इट वॉज हिज जीनियस कि उन्होंने कैसे उसको इंटरप्रेट किया। डिल्यूजन सोल्जियर्स कटिंग हिम डाउन ऑन गेटिंग कूल एमिलोरेट्स। अकेली दवाई है ब्राइनिया। ये सब डॉक्टर सैगल की बुक से लिया गया है। Delusion soldiers cutting him down on getting cool ameliorates. और इस पे तीन मोहर लगी हैं, एलन से भी आया, कैंट से भी आया, सो दिस इज कंफर्म्ड रूब्रिक। इसको मैं भी छेड़ नहीं रहा बिकॉज थोड़ा टफ हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे रुकते हैं हम लोग। Delirium anxious business, delirium anxious about the future, delirium jumps up suddenly from bed to escape and escapes from a window, and delirium air in open ameliorates, and home desire to leave home. And ये आपको हैरानगी होगी, एक एक चीज डॉक्टर केंट ने अपनी Materia Medica में लिखी हुई है। If you read his Materia Medica, ये डॉक्टर सैगल ने कहीं से फ्रेम नहीं किया। इफ यू सी इट्स इन्फ्लेमेटरी कंप्लेंट्स इंक्लूड इन्फ्लेमेशन ऑफ द मेम्ब्रेन्स ऑफ द ब्रेन समटाइम्स एक्सटेंडिंग टुवर्ड प्लूरल मेम्ब्रेन्स पेरिटोनियम हार्ट कवरिंग दीज आर द मोस्ट कॉमन व्हेन दीज कंडीशंस कम ऑन देयर इज नोटिस वेरी अर्ली इन द केस इवन बिफोर द पेन बिगिंस। जब पेन शुरू भी नहीं होती है, देयर इज एन अवर्जन टू मोशन एंड द पेशेंट डज नॉट नो व्हाई, but finally he observes that his symptoms are made worse if he has to move, so that the slightest inclination to move is registered with a feeling of anger, and when he does move he finds he is aroused to great suffering and that of all the aches and pains of the body come on. This is delusion is being injured, that all the aches and pains of the body come on. जैसे ही वो हिलता है या मूव करता है, इट अराउज टू अ ग्रेट सफरिंग। सो बेसिकली फियर ऑफ सफरिंग ही है जो उसको मूव करने पे मना कर रहा है। अगर आप इसको पढ़ेंगे, इफ ही मूव्स इट इज अराउज टू अ ग्रेट सफरिंग। देयर इज अ ग्रेट इरिटेबिलिटी विच इज
as extreme as that of found in camomilla or nux vomica. पर इरिटेबिलिटी की बात आती है, हम कैमोमिला पे पहुंच जाते हैं, नक्स पे पहुंच जाते हैं, ब्राइनिया छूट जाती है कहीं ना कहीं. और थोड़ा सा आगे इसको पढ़ें, इट हैज आल्सो अक्यूट कंप्लेंट्स एग्रेवेटेड फ्रॉम एंगर, फ्रॉम बीइंग अराउज्ड, फ्रॉम बीइंग डिस्टर्ब्ड, फ्रॉम कंट्रोवर्सी, एंग्जाइटी इन द होल बॉडी कंपेल्ड हिम टू डू समथिंग कॉन्स्टेंटली एंड दिस इज अ फीचर वर्दी ऑफ कंसिडरेशन because it sometimes makes a case appear inconsistent. एक तरफ पेशेंट को मूव करने से डर है, सफरिंग से डर है क्योंकि पेन बढ़ता है, और दूसरी तरफ ये एंग्जाइटी है जो उसको कंपेल करती है मूव करने को. तो डॉक्टर केंट इज राइटिंग दैट दिस इज अ फीचर दैट मेक्स अ केस अपीयर इनकंसिस्टेंट. तो वो क्या एंग्जाइटीज हैं? डॉक्टर संजय ने उस दिन यही समझाया था, डिजायर और अवर्जन से ऊपर क्या उठ गया, फियर, फियर ऑफ पॉवर्टी, फियर ऑफ सफरिंग, उसको उठाकर बेड से ले जाएगा बाहर, बिकॉज फियर प्रीडोमिनेट कर गया माइंड के ऊपर. जैसे मैंने एग्जांपल दिया था कि बच्चे को चॉकलेट खानी है, आइसक्रीम खानी, बड़ा मन इच्छा है, लेकिन जैसे ही बाहर देखता है कुत्ता बैठा है, डॉग फियर काट लेगा, फियर ऑफ बीइंग बाइटन और फियर ऑफ डॉग prevents him from going out and suppress desire. मम्मा हम शाम को जाएंगे, जब कुत्ता चला जाएगा तब जाएंगे, तो वो अपनी इच्छाओं को दबा लेता है. The fear comes on the top, right? So this is how you have to choose the predominance among the presenting symptoms. And ये Dr. Kent लिखे हैं, Dr. Sehgal ने लिखा, it is due to his anxiety that pervades the whole body. There comes an anxious and uneasy feeling which compels him to move. But he is worse from motion, yet so uneasy and anxious that he must move. इसलिए must है, bed को छोड़ना must है, छोड़ना पड़ेगा. इसलिए capriciousness दिखाई देगी आपको. उसको आप दूसरे आदमी को क्या लगेगा, इसको समझ नहीं आ रही इसको क्या चाहिए यार, कभी बोलता है बैठना है, कभी बोलता है उठना है, दूसरे को क्या दिखाई देगा. इसलिए मैंने आपको कल भी दिखाया था rubric, restlessness, bed ड्राइविंग आउट ऑफ बेड, वहां भी ब्राइनिया पड़ी है. हम सोचते हैं कि सिर्फ रस्टॉक्स रेस्टलेस है, रेस्टलेसनेस ड्राइविंग आउट ऑफ बेड. ये एंग्जाइटी और ये रेस्टलेसनेस को उठा के बेड से बाहर ले जाएगी. हमें आर्स याद रहती है, रस्टॉक्स याद रहती है, यहाँ ब्राइनिया भी पड़ा हुआ है. तीन ऑथर हैं, एनीमैन एंड एवंस, सोर्सेज जो है. समझ पा रहे हैं आप लोग? ये डॉक्टर सहगल ने लिखा, ये डॉक्टर केंट ऑलरेडी लिख के गए हुए अपने मटिया मेडिका में. फियर ऑफ सफरिंग, फियर ऑफ मोशन उसको हिलने नहीं देता, बिकॉज हिलने से पेन बढ़ती है, पर एंग्जाइटीज उसको इतना ओवरपावर कर लेती है दैट ही मस्ट लीव द बेड एंड डू समथिंग. एंग्जाइटीज किस चीज की? बिकॉज देयर इज अ स्ट्रांग फियर ऑन द बॉटम, फियर ऑफ पॉवर्टी एंड फियर ऑफ सफरिंग. वो रेस्ट में तभी तक रहेगा जब तक उसको लगेगा उसके रेस्ट करने से उसकी सफरिंग और नहीं बढ़ेगी. बिकॉज अगर बिजनेस का लॉस हो गया तो बिजनेस का लॉस ज्यादा सफरिंग लेके आएगा. अगर काम पे नहीं गया तो रोटी कहां से आएगी, खाना कहां से आएगा? फियर ऑफ स्टार्विंग. अब देखिए यहां ब्राइनिया पड़ी है, फियर ऑफ स्टार्विंग. अगर काम पे नहीं गया तो रोटी कहां से आएगी? आप समझ रहे हैं? इसलिए फियर ऑफ पॉवर्टी, फियर ऑफ सफरिंग ओवर पावर कर जाएगा, बिजनेस उठाकर बेड से ले जाएगा. हमने ब्राइनिया इस तरीके से नहीं पड़ी पहले कभी, क्या चीज ब्राइनिया को उठाकर बेड से ले जाएगी बाहर? इवन उसको लगता है सर मेरा बिजनेस चला गया, हम तो लुट जाएंगे, बिग फियर ऑफ बीइंग सोल्ड. काम पे नहीं गया, दूसरे दुकानदार जो है या अपने ही जो आदमी बेच खाएंगे, फियर ऑफ बीइंग सोल्ड.
आप लोग फॉलो कर पा रहे हैं जी? अब एक छोटा सा कंपैरिजन मैं आपको और देता हूं। अगर हम सिर्फ तीन रूब्रिक मिलाएं, जो इसके रेस्ट डिजायर फॉर डिस्टर्ब नहीं होना चाहता है और शांत होना चाहता है, स्क्रीन दिख रही है आपको मेरी? ऑल ऑफ यू कैन सी माय स्क्रीन जी? तो इसमें दो ही दवाइयां बचती हैं, ब्राइनिया और नक्स, जो रेस्ट चाहते हैं, शांत होना चाहते हैं और डिस्टर्ब नहीं होना चाहते। There are only two medicines, Brynia and Nux Vomica. दोनों को गुस्सा आता है, एंगर व्हेन ऑब्लाइज्ड टू आंसर, इरिटेबिलिटी व्हेन स्पोकन टू, अगर आप उनसे बात करो या उनको बोलने पे आंसर करने पे मजबूर करो, दोनों को गुस्सा आता है और इरिटेट होते हैं। सी आर्सेनिक बिल्कुल साथ पड़े, आर्सेनिक को रेस्ट की डिजायर नहीं है, जेलसीमियम को भी रेस्ट की डिजायर नहीं है, एंग्री नहीं हो रहा है व्हेन ऑब्लाइज्ड टू आंसर। दोनों में फियर ऑफ पॉवर्टी है, दोनों में एंग्जाइटी है बिजनेस की, दोनों परसीवर करते हैं आपके साथ। आप समझ रहे हैं, दोनों में रेस्ट की डिजायर है, दोनों क्या चाहते हैं, रेस्ट करना चाहते हैं, शांत रहना चाहते हैं, डिस्टर्ब नहीं होना चाहते। दोनों को गुस्सा आता है अगर आप उनको आंसर करने पर मजबूर करो, दोनों इरिटेट होते हैं अगर आप उनसे बोलते हैं, दोनों में फियर ऑफ पॉवर्टी है, दोनों में एंग्जाइटी है बिजनेस की, पर दोनों परसीवर करते हैं। पर नक्स, नक्स को क्या चीज डिफरेंशिएट कर देती है, कैसे जानते हैं नक्स को? सारे लोग जानते हैं नक्स के बारे में, क्या चीज है एक कॉमन जो सब लोग जानते हैं, जो हर जगह पढ़ाई जाती है जी? कोई भी एक बोले। Rest cannot till things are in proper place. नहीं, नक्स में नहीं है वो। नहीं है वो। एक ही चीज बताई जाती है आर्सेनिक और नक्स के बारे में, एक ही चीज फेमस है हर जगह, पहली चीज पढ़ाई जाती है, रटाई जाती है जी। कैंट में दो ही दवाइयां थी, नक्स वोमिका और आर्सेनिक। इरिटेबिलिटी ऑफ थिंग्स, जी डॉक्टर जयश्री, डॉक्टर जया, जो भी हैं प्लीज। फास्टिडियस सबसे कॉमन बताया जाता था, क्या था फास्टिडियस? Yes. पहले इसमें सिर्फ दो ही दवाइयां होती थी, नक्स वोमिका और आर्सेनिक। आपको ब्राइनिया कहीं फास्टिडियस नहीं मिलेगा, ब्राइनिया को परफेक्शन से कोई मतलब नहीं है, नक्स की प्रॉब्लम ही फास्टिडियसनेस है। नक्स वोमिका काम चलाओ काम ही कर सकता, जो ब्राइनिया कर जाएगा जिसमें फायदा मिले, चाहे काम काम चलाओ हो, बस काम चलना चाहिए। ब्राइनिया को परफेक्शन से कोई मतलब नहीं है। आप देखो फास्टिडियस में कहीं ब्राइनिया नहीं मिलेगी आपको, आप समझ रहे हैं? सिंपल अगर आप देखें, दोनों ही उतना इरिटेट होते हैं, दोनों ही शांत होना चाहते हैं, दोनों में ही पॉवर्टी का डर है, दोनों ही एंग्जाइटी करते हैं बिजनेस की, पर नक्स वोमिका फास्टिडियस है जो ब्राइनिया नहीं है। ये डालते ही ब्राइनिया बाहर हो जाएगी, इसलिए नक्स को क्या कहते थे, नक्स का, नक्स की ये फास्टिडियसनेस ही है कि सिर्फ क्वाइट से शांत नहीं होगा वो, उसको परफेक्ट पीस चाहिए। ये नक्स की फास्टिडियसनेस है, सिर्फ शांति, सिर्फ क्वाइट होने से नक्स का काम नहीं चलेगा। उसकी लॉन्गिंग क्या है? लॉन्गिंग रिपोज फॉर ट्रैंक्विलिटी, ही विल नॉट बी सेटिस्फाइड विद जस्ट क्वाइट और रेस्ट। यही प्रॉब्लम नक्स की स्टूल के साथ है, ये नहीं नक्स को स्टूल नहीं आता है, उसकी सेटिस्फेक्शन का स्टूल नहीं आता है, वो परफेक्ट स्टूल नहीं आता है नक्स वोमिका को।
longing, repose for repose and tranquility. Quiet wants to be repose and tranquility desires. इसलिए नक्स स्वामी का escape from window नहीं करेगा. उसको perfect rest चाहिए. Perfect ठीक होगी बाहर जाएगा. He is not escaping from a window. आप देख पा रहे हैं एक्चुअली में क्या था. डॉक्टर तुलपले और डॉक्टर एमिल सेगल लिखा भी बेसिकली केंट के अंदर आप जाओ तो रूब्रिक जो था वो था लॉन्गिंग रिपोज फॉर ट्रैंक्विलिटी. केंट रिपर्टरी आप उठाएंगे तो रूब्रिक था लॉन्गिंग रिपोज फॉर ट्रैंक्विलिटी. अकेली दवाई थी नक्स स्वामी का. पहुंचना उसको ट्रैंक्विलिटी तक था. चाहिए क्या था उसके लिए? रिपोज. डॉक्टर संजय समझाते हैं तीन स्टेज होती है. क्वाइट, रिपोज एंड ट्रैंक्विलिटी. पहले खुद शांत होना है. फर्स्ट स्टेशन इज क्वाइट, सेकंड स्टेशन इज रिपोज. पहुंचना कहां तक है? ट्रैंक्विलिटी तक. जो नई रेपर्टरीज आई उन्होंने उसको चेंज कर दिया लॉन्गिंग फॉर रिपोज एंड ट्रैंक्विलिटी. पूरा उसका मीनिंग चेंज कर दिया. बेसिक्स की लॉन्गिंग क्या है? फॉर ट्रैंक्विलिटी. उसका काम से क्वाइट से या रेस्ट से नहीं चलेगा. ये उसकी फास्टिडियसनेस है जो ब्राइनिया में नहीं है कहीं भी. ये सुबह मुझे सिद्धांत ने समझाया भाई तुलपुले, मैं बड़ा खुश हुआ. उसने बोला कि चलता हुआ काम ब्राइनिया कर लेगा. कहेगा सर चल तो रहा है ना, अरे दे दो ना पापा जी, चिंता क्यों करते हो? चार नंबर की नहीं है, दो नंबर की सुई दे दो. आज तो ले जाएगा 50 रुपए का, कल लड़के आएगा कहेंगे सुबह जी गलती हो गई, फिर बदल देगा. बिजनेसमैन क्या करता है? तो दे देना अभी तो चला दे. अरे सर गलत है. उसका नौकर कह रहा है सर गलत दे रहे हो. बोला पैसे तो लेना यार, 100 रुपए देगा कल बदल देंगे. भाई साहब आ जाना कोई बात नहीं, वो चला देगा क्योंकि आज प्रॉफिट देखना है. सिद्धांत ने सुना समझाया, बड़ा खुश हुआ. बोला वो चलता हुआ काम परफेक्शन का काम करेगा, नक्स नहीं कर सकता चलता हुआ काम. यही डिफरेंस है कि उसमें आर्डेंसी है और वो फास्टिडियस. दो वर्ड दिए उसने मुझे, हैप्पी ना आर्डेंट में मिला ब्रायनिया मुझे. सिद्धांत गेव मी इन द मॉर्निंग सर ये देखो ना, आर्डेंट भी नहीं है ब्रायनिया और फास्टिडियस भी नहीं है, इसलिए कभी भी चलता हुआ काम नहीं करेगा नक्स स्वामी का. वो कहेगा यार मैं करूंगा तो ढंग का करूंगा, ठीक करूंगा, करना नहीं करना तो नहीं कर. इसलिए नक्स स्वामी का मैं एंजाइटी का बिजनेस टॉक्स नहीं करता. वो बिजनेस की बात नहीं करेगा आपसे. टॉकिंग ऑफ बिजनेस में नक्स स्वामी का नहीं मिलेगा आपको. सब में मिलेगा. एवराइज है, पॉवर्टी है, उसमें आपको नहीं मिलेगा. टॉकिंग ऑफ बिजनेस नक्स स्वामी का नहीं करता. बिजनेस का नफा नुकसान की बात नहीं करेगा नक्स स्वामी का आपके साथ. बोला सर मेरी दुकान से जा रही है चीज, पता चले वहां से आई थी. पैसा तो होता रहता, आदमी पैसा तो कमा लेता, उसकी चिंता नहीं है मुझे. आप देखेंगे एवराइज में है नक्स स्वामी का. एवराइज दोनों में है, लेकिन अगर आप इसके साथ देखोगे अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइज नक्स स्वामी का नहीं है. ब्राइनिया इज अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइज. जो नक्स स्वामी का कभी अनग्रेटफुल नहीं होगा. नक्स स्वामी का वो काम नहीं कर सकता. वो जो काम करेगा वो अपने परफेक्शन से, अपने अर्जेंसी से करेगा. जब तक उसके परफेक्शन का काम नहीं होगा नक्स स्वामी का को शांति नहीं पड़ेगी. उसकी ट्रैंक्विलिटी, उसकी पीस उसमें है. इसलिए डिलीरियम टॉक्स ऑफ बिजनेस, टॉकिंग ऑफ बिजनेस कहीं नक्स स्वामी का आपको नहीं मिलेगा. हाँ एम्बिशन है, ही इज वेरी एम्बिशियस. एम्बिशन फॉर फेम, एम्बिशन फॉर मनी, सब में आपको नक्स स्वामी का मिलेगा. एम्बिशियस जरूर है पर आर्डेंट है, पैशनेट है. ये प्लीज बेसिक अगर डिफरेंस याद रखेंगे तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा ब्राइनिया और नक्स को समझना. आप समझ रहे हैं? इतना बड़ा रूब्रिक है फास्टिडियस, कहीं ब्राइनिया उसमें नहीं है. ब्राइनिया को परफेक्शन से कोई मतलब नहीं है. काम जैसा हुआ कोई बात नहीं, पैसा आना चाहिए, बिजनेस आना चाहिए. और एक सुंदरता भाई, आपको एम्बिशन में ब्राइनिया नहीं मिलेगा. उसका एम्बिशन नहीं है बल्कि बहुत बड़ा एम्बिशन है.
ये स्क्रीन दिख रही है आपको? मैं आपको दिख रही हूँ और एक और मैं दूंगा जो सीनियर्स हमारे हैं उनके लिए, हालांकि समझना सबके लिए इजी है। आप देखिए एक रूपिक, आप अब्सॉर्ब बिजनेस मैटर्स इन, अब्सॉर्ब बिजनेस मैटर्स इन, यहां आपको नक्स स्वामी का मिलेगी, ब्राइनिया नहीं मिलेगी। ब्राइनिया ऊपर ऊपर से काम चलाएगा, नक्स स्वामी का अब्सॉर्ब हो जाएगा। अब्सॉर्ब मतलब जैसे स्पंज अब्सॉर्ब कर लेता है पानी को, हर चीज को, वो एब्जॉर्ब है, आर्डेंट है, पैशनेट है। ब्राइनिया अब्सॉर्ब नहीं हो रहा बिजनेस मैटर्स के अंदर, वो काम चला रहा है बस ऊपर ऊपर से, वो डेप्थ नहीं मिलेगी। इसलिए अगर आप कैंट को अगर अपने लेवल पे भी समझेंगे, जो कैंट ने बताया था, ब्राइनिया की जो डिजीज भी आती है दैट इज वेरी स्लो, इट डजंट कम विद दैट फायरी इंटेंसिटी जो नक्स स्वामिका की होती है। बड़ा स्लो स्लो प्रोग्रेस करता है ब्राइनिया का डिजीज, लोअर लेवल पे, फिजिकल लेवल पे ज्यादा रहती है। वो उस लेवल की बात नहीं कर रहा जो नक्स का कर रहा है, ना वो परफेक्शन की बात कर रहा है, ना वो बिजनेस में अब्सॉर्ब हो रहा है, ना वो अर्डेंट है। फोर्थ लेग है उसकी, एम्बिशन भी नहीं है, कोई एम्बिशन नहीं है। आपको नक्स स्वामी का बेनोवेलेंस में मिलेगा, उसको दूसरे के लिए गुड करने की है जो ब्राइनिया में कहीं नहीं है। इंक्लिनेशन टू बी गुड, टू बी हेल्पफुल, ये कोई फीचर आपको ब्राइनिया में नहीं मिलेगा। डॉक्टर कुलकर्णी कुछ कह रहे हैं आप? म्यूट किया हुआ, खोल दूंगी। फिक्स जी, दूर पे लेंगे, खोल दो एक सेकंड। हेलो जी। हाँ, खुद के बारे में ज्यादा सोचते रहते हो। कौन? खुद का ब्रायनिया। जी ब्रायनिया, हाँ, खाली खुद का फायदा नुकसान उसके उतना ही सोचते रहता है, बट नक्स स्वामी का बेनेवोलेंट, जी जी जी, बेनेवोलेंट रहता है दूसरे के बारे में भी, और अच्छा करने का सोचते रहता है हमेशा। उसको उससे शांति मिलना चाहिए, दूसरा बेनेवोलेंस में भी वो शांति के, उसको खुद को अच्छा लगना चाहिए कि वो ठीक है मेरे हिसाब से हो गया। वो उसकी जो सर ने एग्जांपल दिया, उसकी दुकान से जो सामान गया है वो सामान परफेक्ट जाना चाहिए, चाहे उसमें नुकसान हो जाए कोई बात नहीं है, सामान परफेक्ट जाना चाहिए। उसकी वजह से जो कस्टमर गया है उसको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। वो काम चलाओ, काम वो सेटिस्फेक्शन कस्टमर को भी मिलना चाहिए। मैं बताता हूँ आपको, एक मार्किंग के लिए बोलता हूँ मैं, सलाम खोलो, तुलबुले भी खोलो। मैंने पेशेंट अपने उसको कहा, असिस्टेंट को, नाम लिखिए, ऊपर लिखिए RX और दवाई लिखिए, और पेशेंट बेचारा अनपढ़ है तो उसको समझने में दिक्कत होगी, XXX। अब उसने अपने हिसाब से लिख दिया, अब पेशेंट बेचारा फिर कंफ्यूज, तो वो मुझे क्या बोल रहा है मेरे सामने, मेरा असिस्टेंट, सर लिख तो दिया है उसको। तो मैंने, भैया लिखा तुमने है ना, समझना किसने है, सामने वाले ने। आपकी लिखाई दूसरे के लिए काम आए, उसको घर जाके परेशानी ना हो, मेरे लिए दिक्कत ना हो, इधर लाओ मेरे को, तो तुम कैसी हो, नई पर्ची लाओ, गिव मी अ न्यू, पुड़िया कैसे बनाते हैं ये बताता हूँ मैं, रुक जाओ, और इस पे नाम कैसे लिखा जाता है मैं समझाता हूँ। तुमने लिखा, तुम तो पढ़ लोगे, तुमने लिखा, अगला पढ़ पाया कि नहीं पढ़ पाया, इसकी क्या गारंटी है भाई? सर आप तो डांट देते हो, तो मैं कभी, वो जो घर जाएगा वो बेचारा परेशान हो जाएगा। अगली बार हर बार पेशेंट फिर क्या बोला, सर वो मेरी पुड़िया तो आप ही बना देंगे, असिस्टेंट से बनाते हो दिक्कत हो जाती है सर, वो ढंग से लिखता नहीं सर, हम तो भला करके फंस गए ना, ये आप समझ रहे हैं, ये उसे देखेगा कि यार यहाँ से गया है, दिस इज माई फॉल्ट एंड दिस शुड बी करेक्टेड एंड इट शुड बी लाइक दिस। अगली बार नजर हमेशा मेरी लेगी जब वो दूर से लिख रहा होगा, मैंने कहा तूने फिर भी दिखा देना मुझे पुड़िया, दूर से दिखाओ, लिफाफा दिखाओ क्या लिखा, सर ठीक लिखा नहीं, देखो अभी भी इसमें तुमने एक और मतलब जल्दी के चक्कर में एक स्लैश भी डालना भूल गए, क्योंकि 2020 लिखना है, 20 साल 20वां है, एक स्लैश छूट गई,
मैंने कहा वो गलत पढ़ गया, तो तुमने लिखा ना, तुम पढ़ सकते हो, घर जाके वो बेचारा थोड़ा पढ़ेगा, तो काइंडली यू समझ रहे हैं उसकी फास्ट कैडेंस यहां तक जाती है। तुलपुले कुछ कह रहे हैं सिद्धांत, खोल दो। मैंने वो कर दिया, वो सेल्फिश का कह रहे हैं, मैं उनको वही निकाल रहा था, मैं एक्चुअली दे नहीं रहा था, मुझे पता था ये आएगा क्वेश्चन कैसे सीनियर का। कहां है डॉक्टर तुलपुले, देख नहीं रहे मुझे अभी, हेलो देख रहे हैं मेरे पास स्क्रीन पे, मुझे नहीं देख, मैं उनको क्लास के साथ ही देख रहा हूं, मुझे अनम्यूट ना करने सर वो जी डॉक्टर तुलपुले कहां गए जी जी डॉक्टर तुलपुले क्या ब्रायन या सेल्फिश नहीं है और नक्स ओमेगा सेल्फिश है, तो जब तक उसका सेल्फिश मोटिव और वो फुलफिल नहीं होता है वो रुकेगा नहीं। या ये एक बहुत इम्पोर्टेंट डिफरेंस है दोनों में। नक्स ओमेगा सेल्फिश कैसे दिखेगा, दो जगह पे दिख सकता है आपको, अपने समझिएगा, जब वो अपने अब्सॉर्ब्ड है बिजनेस मैटर्स में, अपने काम में, अर्जेंसी में, तो फैमिली मेंबर्स को क्या अपीयर होगा, उनको तो सेल्फिश लगेगा या तुझे क्यों काम से मतलब ही नहीं है, हम फैमिली जाए भाड़ में, कहीं जाए भाड़ में, तेरे को सिर्फ अपने काम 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 दिख रहा है, एक सेल्फिशनेस यहाँ दिखाई देगी आपको उसकी। दूसरा, जब बीमार होता है तब नक्स स्वामी का बहुत सेल्फिश हो जाता है, तब आपको उसमें मिलेगा और डिल्यूजन सिक एंड फॉर दिस रीजन ही विल नॉट वर्क, जब तक वो ठीक नहीं होगा वो काम पे नहीं जाएगा, तो क्या हो जाएगा, यहाँ सेल्फिशनेस दिखाई देगी आपको नक्स स्वामी का, और वो बिजनेस तो बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं मैं, तुलपुले साहब आपके लिए एग्जांपल है। एक मेरे फादर के साथ एक पुराना उनका कोलीग आया, जब हम उसके घर जाते थे तो उसको रोज एक तनख्वाह एक जैसी मिलती थी, तो वो क्या करता था, और उसकी वाइफ भी नौकरी करती थी, तो अपनी तनख्वाह कहता था, ये अपनी तनख्वाह से काम चलाइए, यू जस्ट मैनेज द हाउस विद योर ओन माई मनी इज, क्यों यार मैं जाता हूँ सुबह से काम करता हूँ, इतनी सारी टेंशन होती है, तो रोज उसने कॉफी होम भी जाना, एवरी डे इन द सेंट्रल कनॉट प्लेस इन द सेंट्रल पार्क ही विल गो कॉफी एंड हैव हिज सिगरेट्स एंड 4-5 कप ऑफ कॉफी एंड सिगरेट्स, देन ही विल कम बैक एंड हैव हिज बॉटल एंड ही विल हैव अ चिकन। तो उसको लगा ये मेरा खर्चा हो गया, तो वो 70% अपने पर लगाता था, 30 मुश्किल से, बाकी कहता था वाइफ को तो अपनी नौकरी से काम चलाना। मुर्गा भी लेके आया है तो उसको लगेगा यार ये बच्चे खा जाएंगे पहले ही, तीन लड़के वो बेचारे देख रहे होते हैं तो उसकी तरफ किया, पापा जी जो छोड़ेंगे कुछ हमें मिल जाए, तो उसका रीजन वो देता था कि यार मेरे को कितनी खोपड़ी लगानी पड़ती है, सारे तो पढ़ाई करते हैं, मेरी तो काम करना है, तो मुझे शांति चाहिए यार, इन माई पीस, जो कॉफी होम में सिगरेट पीने में इंटरेक्ट से जो बात करने में जो मजा आता है, वहां एक रिलैक्सेशन होती है, वो घर में सारी बकबकी होती है, और दारू इसलिए पी के आता हूँ कि यार जो वह करेंगे कम सुनाई देगी, और अब नींद नहीं आती है इसलिए सोना है, तो अपना दारू भी चाहिए और उसके साथ खाना भी चाहिए। तो मैं कई बार हैरान होता था, एक बार मेरे को इनवाइट किया गया वहां, तो नेचुरली चिकन तो एक आया, तो बाद में जब बनने लगा जैसे ही कटोरा डल के आया तो मुझे बोला डॉक्टर साहब पहले आप डाल लो, मैंने बोला क्यों, बोला ये बच्चे अभी भूत की तरह लगेंगे, एक टुकड़ा नहीं बचेगा, और बाद में देखा वाइफ ने कि सर ये इनका कटोरा रहा, तो उसने अपने दो लेग पीस पहले अलग निकाल लिए, मेरी तो नीड है ना भाई, और अपने लिए 25 ग्राम, उस 100 ग्राम का मक्खन आता था, उस बहुत महंगा था, उसने 25 ग्राम की, उसको कहा 25 ग्राम मक्खन लिया, जरा मेरी आपकी रोटी नॉर्मल बनेगी, मेरी परौंठा बना दी, उस पर मेरा मक्खन डाल दी, क्योंकि मेरे को शाम को यार दिमाग को तर करना होता है। दैट वॉज ही, अब फैमिली देख रही है यार, बच्चे तरस रहे, बीवी रोती थी यार कभी मक्खन बच्चों को भी दे दे, तो बोला नहीं इतने पैसे नहीं है, अब ये सब मिलेगा आपको, उसने मुझे मक्खन दे दिया, बच्चों को नहीं दिया, मैं तो आज एक ही दिन आया हूँ चला जाऊंगा, वो तो सारे रोज मांगेंगे, आपको ये मिलेगा कि टुवर्ड हिज फैमिली ही इज वेरी माइजर, दूसरों के लिए सिर्फ बना बना दिखा देगा, और अपने लिए सेल्फिश है कि चल यार वो आया था उसका तो स्वागत करना है ना, और वो एक ही दिन आएंगे, डॉक्टर साहब कौन रोज आ रहे हैं, ये सब घटना एक सेकंड पिक्चर है जो मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ, देखना सिद्धांत हम मिलेंगे रूबरी कैसे यार, एवर राइज टुवर्ड हिज फैमिली, है ना, अब आप समझ में आ गई, दैट इज हिज, रवि रविंद्र समझ आया बात,
बीवी उसकी होती है कि सर ऐसा बाप मैंने नहीं देखा जो बच्चों के सामने मुर्गा खा जाए, बच्चे तरसने यार, बच्ची को डंडी दे दी उनको तरी, उनको रस्सा पकड़ा देगा, गर्दन का वो पीस दे देगा, गर्दन का वो पीस दे देगा जो वो नहीं खा सकता. Generosity towards strangers as regards to his family. और सबसे स्ट्रॉन्ग है इस ग्रुप में. But squandering on oneself, यहाँ नीचे भी पढ़ा है. Next one. अपने पे खर्चा कर देगा. तो 70% ऑफ द वेजेस जो तनख्वाह आती थी वो खुद को लगाता था, 30% बच्चे और बामली को देता. सारे आई एम अर्निंग, आई नीड माई पीस. शाम को यार सर दारू ना मिले तो झगड़ा होगा, इन्हीं के लिए परेशानी होगी, उसके बाद मेरा मूड फर्स्ट क्लास हो जाता है, बढ़िया हो जाता है, कॉफी होम जाता हूँ. मुझे भी क्या था, मैं यंग था, डॉक्टर तुलपुरे क्या कहा उसने 20 साल की उम्र में मुझे, सर सिगरेट तो पिया करो. मैं कहा क्यों भाई, सर एक पर्सनैलिटी लगती है और जो आपको क्या बताऊं. और कॉफी होम जाओगे और सिगरेट नहीं पियोगे तो वहां फिर आप बोर होगे, क्योंकि यार लोग, और आप कॉफी भी नहीं पीते, आप कोल्ड कॉफी पी लेना, चलो मेरे साथ एक दिन मैं ले चलता हूँ आपको. मैंने कहा चल भी जाता हूँ. मैं गया रीगल सिनेमा के ऊपर, बड़ा अच्छा कॉफी होम है जहाँ बड़े सोफिस्टिकेटेड जेंट्री आती है. मैं चला गया उसके पास, अब वो बैठा, अब वहाँ डिस्कशन हो रही है ऑन पॉलिटिक्स ऑन ये, और वहाँ उसको दिखाना है इंटेलेक्चुअल्स. वो पूरा शाम को 6 बजे के बाद 8:30 बजे तक 2.5 घंटे वहाँ बैठता था, उसके बाद वो घर आता. ये उसकी रोज की रूटीन थी, इसलिए 70% तनख्वाह उसे चाहिए होती. और वहां उसने दिखाना है कि यार ही कैन अफोर्ड. अब एक क्लर्क अगर बैठेगा उस माहौल में जो एक अच्छे सोफिस्टिकेटेड लोग बैठते हैं, तो नेचुरली वहां तो खर्चा भी करना है ना, और कभी कभी कॉफी पिलानी भी पड़ेगी जो सामने बैठे हैं साहब जिनसे डिस्कशन हो रही है. ठीक है, दैट वॉज अ रियल लाइफ एग्जाम्पल फॉर मी. जो आदमी मुझे भी सजेस्ट कर रहा है, सर पर्सनैलिटी बनती है जब सिगरेट पीते हैं, जरा बात करने वाले अगले वाले पर रोक पड़ता है आपके एक हाथ में कफ. और सर हाँ, एक 30 ml में जाता ही क्या है, शाम को आ जाइएगा बैठेंगे. ये थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ सेल्फिशनेस दिखाई देगी बिकॉज अपनी कंप्लेंट इनटॉलरेंस होती है उसको, कंप्लेंट के लिए अपनी कंप्लेंट अपनी तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता. सर क्या ये नक्सोमी का सस्पिशियस भी रहता है, बीइंग आर्डेंट, दूसरे के ऊपर किसी के ऊपर भरोसा नहीं कर पाता है. देखो भाई निकालो इसके सस्पिशियस, कहीं और जा रहे हैं ना, वो और पोर्शन है सस्पिशियस है, बात भरोसे, वो इसका इंग्रेडिएंट है. उसको पता नहीं है नक्सवामिका को. नक्सवामिका को लगता है जिस तरीके से सस्पिशियस तो होता है, सस्पिशियस इन द सेंस उसको लगता है जिस परफेक्शन से काम वो कर सकता है वैसा दूसरा नहीं कर सकता. जहां जाकर दूसरा अगर कोई करता है ना, डिफिकल्ट टू प्लीज बोल के कुछ रूब्रिक है, वेरी डिफिकल्ट टू हार्ड टू प्लीज, फास्टिडियस हार्ड टू प्लीज है, दैट इज फास्टिडियस. हां बिकॉज़ वो नक्स का फीचर भी है, उसको लगता है कि शायद आपको जो नक्सवामिका पढ़ाई थी उसमें था डिल्यूजन डाई ही मस्ट, डाई ही मस्ट, वही खुद ही मरना पड़ेगा, खुद ही मरना पड़ेगा, इसलिए वो दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं कर पाता है, करता है. भरोसे की बात ही नहीं ना यार, वो बोला पूछो ना, फिर गाली सुनोगे मुझसे, गाली निकलवाओगे इस पे, वेब पे रिकॉर्डिंग हो रही होती, पेशेंट तो ये बोला ना, बोला कौन सा मुनि है सर जो पूरा काम करके देगा, आपकी आंख चुकी नहीं साला हेरा फेरी कर जाएगा. उसको क्या लेना कि यार वहाँ घास कटी क्या, आपकी रेपुटेशन का सवाल है. मेरे को फोन आ रहा है मिनिस्टर साहब का, सर खाना भेज दियो. हमने तो खाना भेज दिया, वो तो खाना चालू बना देंगे. बोला यार मिनिस्टर का घर है, कम से कम पतीला तो मान लो, उसपे जो धोती और कपड़ा लिया है वो तो अच्छे क्वालिटी का ले लो. तो वो जाके खुद ही सर मरना पड़ता है, देखना पड़ता है कि यार ढंग से नाक कटवाएंगे, इनका क्या है, रेपुटेशन तो मेरी जाएगी. तो रात को 3 बजे उठ के भागूंगा. तो उसको रहा जब तक खुद ना मरो कोई काम पूरा नहीं होता, राख साहब भूल जाओ, आप कितने भी पैसे दे दो कौन ही ऐसी है. तो वो पोर्शन पॉइंट उसमें सस्पिशन नीचे है बहुत, उसका लड़ाई वहां पर सस्पिशियस ब्रायनिया भी है, ब्रायनिया भी सस्पिशियस कम नहीं है, वो भी ब्रायनिया भी सस्पिशियस में है. जो सर ने डॉक्टर तुलपले ने सस्पिशियस पूछा था, है ना, बात सेल्फिश का जवाब ले लो पहले. ये तुलपले मुझे जवाब सिद्धांत ने दिया था सेल्फिश वाला सुबह, तो वो इसने पूछे
ये इनटॉलरेंस है अपनी कंप्लेंट, जब अपनी कंप्लेंट की बात आएगी ही विल बी इनटॉलरेंट, तब वो की देखेगा ना बच्चा देखेगा या बाकी, जैसे सर ने बताया कि जब अपने खर्चा करने की बात आएगी, अपने गवर्नमेंट की बात आएगी, रेवेन्यू की बात आएगी, तब वो सब भूल जाएगा, वहां सेल्फिशनेस है उसकी, उसको वो मजा भी उसके परफेक्शन का चाहिए, वो शांति भी उसके परफेक्शन की चाहिए। आप सोचो ना, जो अपने परफेक्शन से काम कर रहा है वो घर वालों को तो इग्नोर ही करेगा ना, तो घर वाले क्या पिक्चर देंगे कि सेल्फिश है। और जब थक गया, घर आ गया, ड्रिंक करी, तो अपनी शांति चाहिए, तो बीवी बच्चों को कहाँ टाइम मिला, किसको टाइम मिलेगा इसके अंदर, ना बीवी को टाइम मिलेगा, ना बच्चे को टाइम मिलेगा, किसी को टाइम नहीं मिलेगा। बिकॉज जब काम पे था तो अपना परफेक्शन है, अपना पैशन है जो उसको ड्राइव कर रहा है, जब घर आया है तो उसको विस्की लेवल की चाहिए, उसको खाना भी उसका लेवल का चाहिए, अच्छा फैटी फूड भी चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो वाइफ तो यही कहेगी ना कि कितना सेल्फिश है, वाइफ का क्या वर्जन रहेगा उसके लिए, ये सेल्फिश समाज देगा। ओए, एक वो लेके ये बनाए, एक ऐसा करे ऑमलेट और बना दे, वो मरेगी यार, मैं अभी ऑमलेट अभी तो बना के लाई थी, अरे यार एक और ले आना, अभी अभी थोड़ी सी और लेनी, और वो बेचारी फिर भागी जाएगी, उसको क्या लगा सर कितना स्वार्थी आदमी, इसने ये नहीं कहा बेटा तू भी थक गई होगी, शाम को साथ बैठ जा, तू भी ये खा ले, बोली एक ही अंडा है तो तब ले आना मेरे लिए, कल बच्चों को कल खिला दी, अब क्या हुआ, ठीक है, आ गया समझ में आपकी ये कहानी। आप इवन ईगो देखो, ईगो नक्श में है, जो ब्राइनिया में कहीं ईगो नहीं है, जब बेचारे की बात आएगा तो वो सब कर जाएगा, कहीं ईगो नहीं है ब्राइनिया के अंदर, नक्श वो काम कर ही नहीं सकता, उसकी ईगो भी हर्ट होगी उसके अंदर, जो नाम खराब होगा, जो ईगो हर्ट होगी, ईगो ईगोटिज्म में कहीं आपको ब्राइनिया नहीं मिलेगा। आप देख रहे हैं, तो ये छोटा सा डिफरेंस था ब्राइनिया और नक्स में, ब्राइनिया रस्टॉक्स के पास पहुंच गई, कैसे आप ब्राइनिया को नक्स से डिफरेंशिएट करेंगे। बहुत अच्छा, ठीक लग रहा है आप लोगों को, इज इट फाइन, बहुत बहुत अच्छा, परफेक्ट परफेक्ट जी। अब कोई डाउट हो तो पूछिए प्लीज, है ना, कि कई लोगों के डाउट्स थे, और उन्होंने किसी ने लिखा है अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइस का मीनिंग है ना। डॉक्टर विजय गुप्ता हैज आस्क्ड हाउ टू डिफरेंशिएट अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइस। जी जी, अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइस क्या हुआ, पैसे बचाने के लिए वो अनग्रेटफुल हो जाएगा, ये यहाँ भी लग सकता है, जैसे सर ने बताया केमिस्ट के पास चला गया, तो हो सकता है कभी अगर उसको पता चल गया यार सर ने तो दवाई रिपीट ही करनी है, तो सर मैंने आपके पास ना आके आपके पास आता, जो डॉक्टर उसको आराम दे रहा है, उसको इतना टाइम दे रहा है कि सर आपने तो दवाई रिपीट ही करनी थी, मैं आपके असिस्टेंट के क्लिनिक पे चला गया वहां से दवाई ले गया, आपने तो दवाई रिपीट ही करनी थी, आपने कंसल्टेशन तो ले ली थी, आपके पास आता, आपने 200 रुपए लेने थे, उसने 100 रुपए में काम कर दिया। अब समझ रहे हैं, अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइज इज नॉट ग्रेटफुल टुवर्ड्स द डॉक्टर हु हैज इन्वेस्टेड टाइम एंड एफर्ट विद हिम। हियर एवराइज स्पीड ऑफ हां अनग्रेटफुल एवराइज स्पीड ऑफ हां एवराइज ने उसको अनग्रेटफुल बना दिया। एवराइज क्या होता है, राइट होता है होल्ड करने का, पैसा होल्ड करना, बचाना, क्योंकि डॉक्टर के पास जाता उसकी 500 रुपए कंसल्टेशन थी, 1000 रुपए कंसल्टेशन थी, वो बचाने के बचाए उसने चुपचाप केमिस्ट से काम चला लिया, और 6 महीने शक्ल नहीं दिखाई, जब ज्यादा फंस गया और केमिस्ट की दवाई ना काम करी तो लौटता है, और भी साल भर कहां थे, सर बढ़िया थे, वो बीच में फिर कौन, यार ऐसा तो नहीं हो सकता बढ़िया हो, फिर बोला नहीं सर ऐसा था, बुरा नहीं मानना, आपके पास आओ, एक तो टाइम खराब हो, 2 घंटे लगता था, केमिस्ट के पास रात को भी गए, अपॉइंटमेंट नहीं मिली तो आप डांटते हो जी अपॉइंटमेंट लेके आना, भी है ना वो झमेले में पड़ना पड़ता था, और इतना दर्द भी नहीं था सर कि सारा काम उसके लिए स्पेशली अपॉइंटमेंट लेनी पड़े, तो मैंने वहीं से काम चला लिया। अब वो सच बोलना पड़ गया बाद में कि पकड़ा गया, नहीं तो वो ना आता, 2 साल आया ही नहीं। अब इसको बड़े सिंपल में समझना, पूछा था वो कहां है, बच्चे को कैसे पकड़ोगे विजय, एक बच्चे को कैसे पकड़ोगे, चलो बड़े ने तो कर लिया, बोलो विजय को खोलो कहां, विजय गुप्ता जी, डॉक्टर विजय विजय,
बच्चे को कैसे पकड़ोगे इसी रूब्रिक पे, समझो मेरे हाथ में एक छोटी सी टॉफी है और सामने से योगेश आ गए, चॉकलेट उनके पास है। अब बच्चे को कहा, वो कहेगा है चॉकलेट लेनी है, तो बोलेगा चल पहले कह दे तेरा पापा कौन, बोलेगा अब क्या करेगा, वो अपने बाप को छोड़ देगा कि हाँ चाचू मेरा पापा है, मेरे पास चॉकलेट तभी मिलेगी, बोल तेरा पापा कौन, बोला मैं, बोल चाचू तेरा पापा है, हाँ चाचू मेरा पापा है, वो आपकी गोली आप पे फेंकेगा फादर बाप पे और जाके चाचू को पकड़ लेगा चॉकलेट ले लेगा। समझ आई बात मेरी, बड़े मोटा सा एग्जाम्पल दिया मैंने। उस लालच ने चॉकलेट तो चॉकलेट है, वो बोल रहा है बाप को भी भूल जाएगा यार, बाप को बाद में मना लेंगे, समझ रहे हैं, इस वक्त तो चाचू के पास चॉकलेट है, चाचू कह रहा हाँ भाई अच्छा सबसे बढ़िया दोस्त कौन, चाचू सबसे बढ़िया दोस्त कौन, चाचू चलो भाई आ जा ये चॉकलेट दे रहे। ये एवराइस मीन्स वो लालच दिखा और उसने बाप बदल लिया, होता है ना ऐसे बड़े धंधों में ऐसा होता है जहां बाप बदल लिए जाते हैं, पॉलिटिक्स में ज्यादा होता है। चलिए चलिए पॉलिटिक्स में ज्यादा, जैसे जैसे अपने पार्टनर को ही छोड़ गए है ना, अनग्रेटफुल फ्रॉम एवराइस, अपने पार्टनर को ही छोड़ गए है ना। अच्छा वेरी कॉमन इन पॉलिटिक्स राइट। जी जी किसी ने अभी लिखा है डिल्यूजन कटिंग सोल्जर रूब्रिक एक्सप्लेन करने के लिए, शुड आई आपको बताया कि जब उसको ये अंदर से इच्छा क्या थी घर जाने की, रेस्ट करने की, सवाल किसका है, डॉक्टर वृषाली, सवाल सर नहीं है, डॉक्टर वृषाली नहीं दिख रहे सर। चलिए घर जाऊं रेस्ट करूं, बट द मोमेंट ही गोज टू बेड एंग्जायटी शुरू हो जाती है, बिजनेस की डिलीरियम एंग्शियस बिजनेस अबाउट, क्योंकि पीछे क्या डर है, फियर ऑफ बीइंग सोल्ड। ठीक है, अब सोल्जर्स क्या होते हैं, सोल्जर्स कौन होते हैं हमारे, जिनको हम आगे भेजते हैं वॉर पे लड़ने के लिए, तो एक बिजनेसमैन के सोल्जर सोल्जर कौन हुए, जो उसके एम्प्लॉई काम कर रहे हैं वहां पर दुकान पे जो लगे हुए हैं। अगर सर मैं काम पे नहीं गया, पता नहीं साले क्या सामान किसको बेच देंगे, पता नहीं किसको सामान बेच दें, पता चला मेरी दुकान ही बेच खाएं, पता चला 100 का सामान ही बेच दिया, तो रूबरी क्या है, डिल्यूजन सोल्जर्स कटिंग हिम डाउन, उसके अपने सोल्जर्स उसकी बिजनेस को कट कर देंगे, फियर ऑफ बींग सोल्ड। एंड पूरा रूबरी क्या है, on ameliorates on being cool, rubric pura hai, pura rubric kya hai, right. soldiers cutting him down on getting cool ameliorates. ab ye wahi cheez hai jab confusion of mind yawning ameliorates hoga upar aayegi thodi der ke liye, to ye delusion thodi der ke liye ameliorate hota hai, that's why iska bada important rubric hai, air in open ameliorates, maine aapko diya delirium air in open ameliorates, thodi der ke liye jab yawn karega इरप्टेशन आएगी या कोई भी चीज जो हवा लेके ठंडा करेगी दिमाग को, थोड़ा टाइम के लिए डिल्यूजन कूल हो जाएगा, एमुलेट हो जाएगा कूल होने के बाद। पर रूबरिक क्या है, डिल्यूजन नहीं समझ आया, कूल करने को, कूल करने का नहीं सर, कूल करने का और लटक रहा आप समझाए ना सर प्लीज, देखो समझाना बहुत बढ़िया समझा, आपको समझना, अब हुआ क्या, विजय क्या समझ, ऐसी घटना क्या घटेगी, प्यार से समझना इसे। वो बोला सर कि मैं जब मैं एक आदमी मेरे पास आया, वो क्रिपल्ड हो गया, वो बोला सर मैं अपनी वजह से
मेरे को वॉकिंग में दिक्कत हो गई, चलना मुश्किल हो गया, तो मेरी अगर शॉप खुलती है और मेरी होलसेल कैमरा की शॉप है, तो मेरे होलसेल कैमराज एंड रील्स इन चांदनी चौक, राइट? एक छोटी सी रील या एक भी कैमरे का छोटा पार्ट हजारों में जो उसके पास, ठीक है। अब वो कहता है कि शॉप मैं नहीं जाता, तो इनको कहता हूँ यार टाइम से खोल लो 11 बजे, क्योंकि चांदनी चौक की दुकानें 11 बजे खुलती है और 4-5 बजे तक बिजनेस बंद हो जाता है। अब वो नहीं गया तो पता चला 12 बजे तक दुकान ही नहीं खुली, द शॉप वाजंट ओपन टिल 12 o'clock। उसने फोन मिलाया तो फोन कोई उठा नहीं रहा था। अब वो बेचैन हो गया, यार फोन क्यों नहीं उठा रहे, ये सारे बात कर रहे हैं या मेरा फोन यूज कर रहे हैं, कर क्या रहे हैं, लैंडलाइन उठ क्यों नहीं रहा है, क्योंकि बिजनेस की चिंता थी, घर बैठे बैठे फोन मार रहा है, राइट? वहां फोन कोई उठा नहीं रहा। अब जब 1 बजे दुकान को किया तो उठा तो बोला कहां था, बोल मैं बाहर गया था पेशाब करने गया था, यहाँ था। पूछा वेयर वर यू, बाद में पता सर वो रास्ते में रास्ता था, लेट हो गया। तो बोला यार 12-12:30 जब दुकान खोलेगा और जो बाहर से, और जनरली चांदनी चौक में क्या था, ओल्ड रेलवे स्टेशन पास है, पीपल कम फ्रॉम आउटसाइड सिटी, दे बाय इन बल्क द होलसेल का सामान खरीदते हैं। अब 12 बजे दुकान बंद होगी और जिसने शाम को 3 बजे की ट्रेन वापस लेनी है वो आपसे नहीं लेगा, नेक्स्ट शॉप से ले लेगा। देयर आर 50 शॉप्स ऑफ द कैमरास एंड दिस बिकॉज वो होलसेल की मार्केट, आप समझ रहे हैं। उसने जो पेमेंट देनी थी और उसके बिहाफ पे अगले बार का उधार लेके जाना था वो भी गया, जब नेक्स्ट टर्न पे आएगा तो इनकम आई नहीं और सेल हुई नहीं, आप समझ रहे हैं। 12 बजे तक जब तक उसको खुलना चाहिए था, और शाम को भी जल्दी भाग गए आपस में बाहर, जननी मालिक जब खड़ा होता है तो टॉयलेट से फटाफट वापस, कहाँ गया था सर पेशाब करने गया था, और यहाँ पता चला मालिक तो है नहीं, कौन पूछने वाला, आधे घंटे में आ रहे, पड़ोस से सिगरेट पी के आ गए घंटा भर, पता नहीं इतने में कोई निकलता हुआ गा खाया, उसने कोई चीज पसंद आई देखा शॉप पे कोई है नहीं, वो उठा के ही ले गया। तो क्या हो रहा है, सोल्जर ही इसको काट रहे हैं, अब कूल कैसे होगा। फिर उसको बीवी समझाती है, बात करती, कहती देखो जी मरो ऐसे तो और हार्ट को आप बीमारी कर लोगे और तकलीफें कर लोगे, बहुत कमाया है, अब आपके आपके बिजनेस में तो नफा नुकसान चलता ही रहता है, सोच लेना यार, होलसेल में खरीदते हो वैसे भी तो 3 गुने दाम पे बेचते हो, तो 1/3 चलो ले गया साला, 100 में से 2 या 3 कैमरे कायम होंगे ना, फिर भी मार्जिन तो आपके पास 70% का है। तो जब ये कूल बात हो जाती है तो उसको समझ में आता है, हाँ यार ब्लड प्रेशर बढ़ गया, इफ माय ब्लड प्रेशर गोज अप माय डिजीज गोज अप, उतना पैसा डॉक्टर दूंगा। तो ही जस्ट टेक इट कि यार मैं अपने आप को सर ठंडा कर लेता हूँ ये सोच के कि मैंने 70 रुपए में ना खरीद के 170 में खरीद, हम 200 में बेचते हैं सर 70 का सामान, 70 rupees which cost me, I sell it at 200. So मैं अपने आप को ठंडा किया, चलो यार 70 की जगह सोचेंगे 170 का खरीद लिया, चलो 30%, चलो अपने को ये ठंडा कर लिया। जब ये विचार आ जाता है वो यौन वो खुली हवा अंदर आ जाती है, माइंड में ये थॉट आ जाती है, तो वो एकदम ऑन गेटिंग कूल, अब ये कूल हो गया यार इससे अच्छा और मरेंगे, पता चला साला जाके है ना वेदांता या बड़ी हॉस्पिटल में हार्ट को लेके पता चला वो 3 lakh rupees ले गए, यार छोड़ शाम तक कितना था, 50,000 का बिजनेस था उसमें हम 30,000 कमाते थे, आज 10,000 आ रहा है, तो 10 तो आएंगे ना, अस्पताल चले गए तो पता चला 3 lakh जाएंगे एक रात में। क्लियर है? हेलो विजय, ठीक है? यहाँ भी लेसर यस कर लिया, बार्गेन कर लिया, सब कुछ कर लिया, यहाँ पे सब कुछ हो गया, इसमें बार्गेन हो गई, बिजनेस हो गई, सब हुई। तो उसने क्या किया, कूल कैसे किया, ये थॉट देखे कि यार अगर हार्ट हो गया, मेरा हार्ट ही चला गया या रात को मैं भर्ती हो गया जाके बीमार तो हूँ तो मर जाऊंगा भाई, इसलिए ठंडा कर लो। चलो यही मान लो कि बिजनेस में ना, फिर यहाँ तक सोच लेता है कि बिजनेस में लॉसेस एंड गेन्स तो होते ही है ना यार, 50 दिन कमाया समझ लेंगे 2 दिन नहीं कमाया, ये कुल नहीं, दिस इज हाउ ही हैज टू, अदरवाइज उसको लगता है बैलेंस नहीं हो पाएगा, चिंता तो होती है कि 4 दिन सर आप काम पे ना जाओ क्या होगा, कंपटीटर भी फायदा उठाता है, जैसे ही देखता है कि तो आपका ग्राहक उसके पास चला गया, इफ योर कस्टमर गोज टू द नेक्स्ट शॉप ही विल सेल एट वन हाफ प्राइस सो दैट वो कस्टमर परमानेंट उसका बन जाए। देयर इज मच इनटू दिस गेम, कैन यू अंडरस्टैंड दिस, उसकी बीमारी का उसकी एब्सेंस का फायदा उठाया जाएगा। सोल्जर्स कौन है, वही फ्रंट लाइन पे जो सामने खड़े हैं, अब मूड में नहीं है, हेलो कई बार आपने देखा होगा वो अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा है, हु द सेल्समैन, अब पूछता है सर वो देना, अरे यार नहीं है ना अगली दुकान से ले ले, वो अपनी सिगरेट पी रहा है, अरे वो सर मैं पिछली बार, अरे नहीं है ना यार जा आगे जा, मालिक आएंगे पूछ भी मेरे पास नहीं है, अब वो गुस्से में, ये क्या किया सोल्जर ने,
उसका बिजनेस काट दिया ना, क्या हुआ खुलकर? नहीं समझ आई बात? कैन यू अंडरस्टैंड? यस यस, जो सुपर है यहाँ पे ओपन एयर एम्बुलेशन कास है, यहाँ पे ओपन एयर एम्बुलेशन कैसे है सर? ओपन एयर यहाँ पे कूल है, रूब्रिक कूल है ना, पूरा यहाँ ओपन एयर का घुस गई, इसमें मत घुसना, सब मिक्स नहीं करना है यहाँ तो कूल। पहले पहले इसको चिंता समझो, मैं दिखा रहा हूँ इसमें ओपन एयर कहाँ थी, इसमें तो चिंता थी, उसको फीलिंग हो रही है, सोल्जर्स आर कटिंग, पहला वो पोर्शन ले लो यार, सब मत मिक्स करो ना। व्हाट इज द रूब्रिक? सोल्जर्स कैसे काटेंगे आपको, आपकी बॉडी पे? व्हाट आर सोल्जर्स? दे आर देयर टू डिफेंड योर कंट्री, टू सेव यू फ्रॉम योर एनिमी। और जब सोल्जर ही काटना, क्या कहते थे, जब बाढ़ ही खेत को खाएगी तो खेत को कौन बचाएगा? डू यू नो दिस? वी नो दिस वर्सेस, सुना हुआ ना, वर्जन सुना, यू हर्ड दिस? यस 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 या, अक्सर देखा नहीं है, कभी जाके देखना किसी मॉल में, जब मालिक ना हो कहेगा उसको, अगर गर्लफ्रेंड, गारंटी देता हूँ गर्लफ्रेंड से बात करना है, इफ द सेम पर्सन इज टॉकिंग टू द गर्लफ्रेंड, वो कहेगा यार अगली दुकान से ले ले, है नहीं ना, आज खत्म हो गया स्टॉक, कल आइयो। हाँ वो क्या कह रही थी, आ रहा हूँ यार शाम को, अभी मिलते हैं यार, अभी मिलते हैं, वो उसके चक्कर में पड़ा रहेगा, वो बेचारा का काम तो गया। दिस विल हैपन। अब ये जब वो सोचता है, रियलाइज करता है कि यार मैं जब नहीं होता हूँ, मेरे सामने साला गर्लफ्रेंड से बात कर रहा होता है, मैं नहीं होता तो सारा सारे सबको भेज देगा, वो ये पांच नंबर खत्म है, कल तो मंगाया था मैंने यार स्टॉक में। मालिक जब खड़ा होता है उसको याद रहता है मैंने पांच नंबर का सामान मंगाया था, वो तो टालने की कोशिश करता है बिजनेसमैन को, उसको क्या लेना सेलमैन को? अब क्लियर है जो मैं उसको समझाना अपने, जो आप कूल कह, मैं जो ओपन एयर का सर एग्जांपल दिया, मैं वो दिया कूल जो था, कूल कैन बी, उसने एक अपने आप को ठंडा किया, और दूसरा कहां से हो सकता है, जब ओपन एयर में जाता तो भी थोड़े टाइम के लिए एमलरेशन होता है उसको, ओपन एयर आल्सो एमलरेट्स, डिलीरियम एयर इन ओपन एमलरेट्स, ओपन एयर क्या करती है, कूलनेस ला दिमाग को। सेम चीज जॉनिंग कर रही थी, थ्रू जॉनिंग आल्सो एक ही चीज हो रही थी कि ऑक्सीजन जाती है, एंड आपका जो नैरो माइंड होता है वो ओपन होता है, इट गेट्स ओपन। जो आपको वाइफ ने भी किया, जैसे सर ने समझाया, वाइफ ने जो समझाया ठंडा हुआ, ठंडा वाइफ के समझाने से भी हुआ, ओपन एयर में जाने से भी होता है। हर समय वाइफ ना भी हो, इफ ही गोज इनटू ओपन एयर, डिलीरियम एयर इन ओपन एमलरेट्स, बिकॉज इट कूल्स हिम डाउन, थोड़े टाइम के लिए दिमाग को ठंडा करती है। कुलकर्णी, यू हैव टू आंसर नाउ दिस, जो सिद्धांत ने बताया मुझे बताओ, यस वाइफ ने कूल किया या बहुत अच्छा पता है सर, मुझे सवाल का जवाब दो। नहीं दोनों, नहीं नहीं, बाहर जाने के बाद में हम लोग जाते हैं ना, बहुत कंट्रोल गए बिजनेस में, यानी बहुत इरिटेबल, बहुत बिजनेस का लोड ज्यादा समझा, एक आध दिन तो हम लोग थोड़ी देर के लिए बाहर जाके आते हैं, तभी थोड़ा दिमाग ठंडा हो जाता है यार, यही बोल रहा हूं, रश था थोड़ा जाके आते हैं, ये है ओपन एयर एमुलेशन, थोड़ा दिमाग ठंडा हो गया। हाँ नहीं मुझे ये तो इन स्विंग है, ऐसा ही मुझे रिवर्स स्विंग दिखाओ, ये तो एक स्विंग हुई, दिस इज कॉल्ड नॉर्मल स्विंग, मुझे रिवर्स स्विंग दिखाओ इसमें। ये तो एक स्विंग हो गई, ये तो नॉर्मल स्विंग है, एयर के साथ बॉल स्विंग करके अंदर आ गई, मुझे आप पुरानी बॉल के साथ रिवर्स स्विंग दिखाओ। सर इसमें एक सेंस ये भी होता है कि जैसे वो रूब्रिक ऐड किया है ना, चूजेस द लेसर एविल, वो लेसर एविल इज, जस्ट मी विद हिम फर्स्ट, लेट हिम आंसर, आई विल कम टू दिस क्वेश्चन, लेट हिम शो मी द रिवर्स स्विंग, पुरानी बॉल के साथ पाकिस्तान कैसे बॉल को टर्न करता है, मुझे दिखाओ जरा विजय, रिवर्स स्विंग चाहिए मुझे। इसने एक बोल दिया ओपन में गए, माइंड शांत हो गया, और वो अब कूल कैसे हुआ और ओपन एयर कैसे होगी सेम चीज में? बीबी ने क्या किया, बीबी ने क्या किया, उसका जो नैरो लेन सिर्फ बिजनेस शॉप खोल रहा था उसको अवॉइड कर दिया रहा, ये कह रहा सिद्धांत। राइट, ये मैं आपको समझा रहा था, वाइफ ने भी वही काम किया, ओपन एयर ने भी वही काम किया, इसने वही काम किया, राइट, और खुद भी समझ ले सकता है ना कि उसके समझ में आ गए कि यार ये तो बिजनेस है, तो चला ये पार्ट है यार। हम यूं बोल रहे थे, ये बिजनेस का पार्ट है यार, नफा नुकसान तो होता रहता है, यू विल हैव लॉसेस, होते रहता है,
ये जब उसको समझ में आती है ये बात। हाँ अब आपने यौन किया, यू लेट द फ्रेश एयर कम इन, चल यार ठीक है। यस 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 यस। सर इसमें बिजनेस लॉस जो है वो इविल ही है, लेकिन फिर भी लॉस थोड़ा कम हो जाए, ये चूजेस द लेसर एविल, लेसर वही व्हिच इज मेकिंग हिम कूल। जब वाइफ, जब वाइफ ने उसको ये समझाया कि फिर रिवर्स स्विंग है, रुक जा तुल बोले, ध्यान से सोच, लाइन तुम्हारी है लेकिन रिवर्स स्विंग बड़ी सॉलिड है, ध्यान से सोचो क्या जो वर्ड बोला आपने अभी भी, क्या सोचा पहले वो नुकसान का सोच रहा था, अभी बिजनेस के बारे में सोच रहा, चलते रहता है ऐसा, लेट गो कर रहे हो, नुकसान का सोच रहा, नुकसान का सोच, अब क्या सोचा, चल यार उसमें कुछ तो बच रहा है। तो जब नुकसान की जगह ध्यान कहाँ गया, फोकस लॉस की जगह गेन में आ गया, तो आप ओपन हो गए। राइट, सोचो इसे आप जो ले रहे हो लेसर इवल, मैं इसको लेसर इवल नहीं लिया, अभी भी क्या सोच रहा हूँ, विंडो खोल के दिखा रहा हूँ, आई एम शोइंग द विंडो, माय माइंड टर्न्स फ्रॉम लॉसेस टू द पार्ट ऑफ गेन्स। आपसे क्या पॉजिटिव नेगेटिव मत हो, थिंक ऑन द पॉजिटिव साइन, और वो कूल हो जाता है जब वो गेन्स के ऊपर जाता है माइंड उसका, इतना मेरा ओपन एयर, जब ओपन एयर आती है तो ओपन एयर हो गया, ओपन एयर कूल डाउन हो जाता है, इसलिए उन्होंने जॉनिंग दिया, जॉनिंग सारी कंफ्यूजन हटाती है, इरेक्टेशन, जब इरेक्टेशंस भी आती हैं वो भी कंफ्यूजन हटाती हैं, एंजाइटी हटाती हैं उसकी, इरेक्टेशन से भी बेटर होता है। वेरी गुड, बहुत बहुत अच्छा समझा सर, ये बहुत ही अच्छा, इट वाज वेरी रियली वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, ये डॉक्टर सहगल का जीनियस था, उन्होंने कैसे समझा, हम तो समझ रहे हैं अभी, उन्होंने लिखा कैसे होगा, मैं तो ये सोचता हूँ उन्होंने लिखा कैसे होगा, समझाया कैसे होगा, डिल्यूजन सोल्जर्स ना तो कंप्यूटर्स थे, ना तो कंप्यूटर्स थे, ना कोई मदद थी, वो पुराना अकेला आदमी कैसे लगता होगा और क्या सोचता होगा और कैसे दिमाग लगाता होगा, सोचो, खुद ही सवाल और खुद ही आंसर, एंड दैट टू इन अ कॉमन लैंग्वेज, जो पेशेंट आपको बोल जाए, आप कैसे समझोगे पेशेंट बोले, अब कौन पेशेंट आके बोलेगा मेरे सोल्जर मुझे काट रहे हैं, कैसे इंटरप्रेट करना है, ये दिस वाज द रेवोल्यूशन ही ब्रॉट, दैट्स व्हाई ही नेम्ड इट एज रेवोल्यूशनाइज्ड होम्योपैथी। रेवोल्यूशन क्या था, ये रेवोल्यूशन था कि कैसे कॉमन वर्जन, हमारे को पढ़ाया जाता था स्ट्रेंज पेक्यूलियर रेयर सिम्टम पकड़ने हैं, पर पेशेंट के कॉमन वर्जन को कैसे आपने पकड़ना है जो पेशेंट आपके सामने कर रहे हैं, ये रेवोल्यूशन था जो वो लाए, एंड आई एम श्योर मैंने आज तक कोई ऐसा मेथड नहीं देखा, ये मैं इसलिए नहीं कह रहा बिकॉज आई एम अ पार्ट ऑफ दिस फैमिली, जो इतने डिफरेंट वेज में प्रैक्टिस किया जा रहा हो विद सो मेनी डिफरेंट नेम्स, चाहे नाम कोई भी हो, इसी को प्रैक्टिस किया जा रहा है, चाहे कोई भी मेथड हो, चाहे वो सेंसेशन हो, प्रेडिक्टिव हो, आप देखेंगे वो रूब्रिक्स इंटरप्रिटेशन वही यूज कर रहे हैं, लाइट डिजायर फॉर हर कोई यूज कर रहा है, लाइट डिजायर फॉर डॉक्टर सहगल से पहले कोई यूज ही नहीं करता था। यस, सो इट वॉज अ रेज एट दैट टाइम, इट इज अ रेज today also, and it is a method jo different names jitna, and we have no problems with that, jitna knowledge hai disseminate hona hi chahiye, but actual sahi tarike se pahunche bas ye hamara concern hai, it should spread with the right message, perfect, ye system se hai na sir, hum log abhi we are abhi 200 bhi kitne log hai hamare paas sir, kuch 3 logo ne hand raise kiye hai, Siddhant sir, डॉक्टर प्रेम सिंह, डॉक्टर तलजीत एंड डॉक्टर राजश्री रेले, उन्होंने हैंड रेस किया, यस सर, सॉरी मैं एक सेकंड डॉक्टर सिंह को लूंगा, डॉक्टर ब्रजेंद्र सिंह आप कुछ बताएं कैसा लगा, क्या था, थोड़ा आप बताएं प्लीज, ठीक सिद्धांत जो आप कह रहे हैं, इट हैज बीन टेस्टिफाइड रीटेस्टिफाइड इन लास्ट ऑलमोस्ट 40 इयर्स, और जिस तरह से डॉक्टर संजय ने एक्सप्लेन किया है और आपने एक्सप्लेन किया है, आई थिंक बहुत अच्छे तरीके से आपने इसकी गुत्थी खोल दी, कि जो सोल्जर वाली बात कही है इट्स ब्यूटीफुल, और आई थिंक डे टू डे प्रैक्टिस में बहुत से पेशेंट, बहुत से ऐसे क्लाइंट आते हैं जो ये इस टाइप की वर्जन यूज करते हैं और हम मिस कर जाते हैं, हमारे साथ क्लिनिक में कितने लोगों का हुआ, आप मैं नाम नहीं लूंगा, कि अपने ही बंदे दूसरा क्लिनिक खोल दिया, पता चला बैठे बैठे किसी और ने क्लिनिक खोल दिया, क्योंकि हम 10 दिन क्लिनिक पे नहीं गए, आपका असिस्टेंट ही दूसरा क्लिनिक खोल के बैठ गया आपके सामने, तो सोल्जर्स नहीं उसमें, अरे हमारे साथ छोटा सा एक लाइव एग्जांपल देता हूं,
थोड़ा सा लाइफ एग्जांपल देता हूँ कि मेरा डिस्पेंसर जो है उसने ये कहा, मेरे पेशेंट को कहना शुरू कर दिया कि जी आप ऐसा है कि डॉक्टर साहब की फीस देते हो, दवाई वो इतने पैसे चार्ज करते हैं, दवाई तो मुझे मैंने बनानी है, दवाई तो मुझे पता क्या क्या नहीं, तो आप क्लिनिक बंद होने के बाद दवाई कलेक्ट कर दिया करो उसे और आप मुझे 1/4 पैसे दे दिया करो। And it, that story went on for almost years. I was told by one of the colleagues that his dispenser was very smart. वो क्या करता था, जो पहली क्रॉस की चार डोजेस बताएगी बेलाडोना देनी, वो देता ही नहीं था, प्लेसिबो दे देता था पेशेंट को, और जब चार बार डॉक्टर की दवा काम नहीं करती थी तो बोलता था शाम को मेरे क्लिनिक आ जाना, बेलाडोना तो लिखी तब वो प्रिस्क्राइब करता था। This was actually the genuine story of doctor, मैं मिलाऊंगा आपको कभी, and he told यार बाद में पता चला डॉक्टर्स के यार दवा तो काम नहीं करती, डॉक्टर साहब तो मस्त रहते हैं, अपने हॉलीडे बना रहे होते हैं, फोन पे बात करके आपको ऐसी दवाई दे देते हैं, देखो मैंने आपका केस पूरा किया, उसने आधा घंटा बिठाना क्लिनिक बंद होने, और डॉक्टर ने गलती क्या की थी, पास ही उसी क्लिनिक के साथ एक जो कमरा खाली था रहने की रात को जगह दे दी थी, तो 9 बजे डॉक्टर साहब बंद हो गया, बोला सारे आप सर आना ही 9:30 बजे, मैं आराम से आपको देखूंगा छोड़ के। वो बेचारे छोड़ जाते थे कि यार ये किसी को रात को उठानी होगी दवाइयां तो दे देगा, वो कभी बाहर भी गए हॉलीडे पे वहां से फोन कर दिया, तो वो सबको पहले प्लेसिबो देता था, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन देता ही बाद में था, जो बाद में ये देखा मैंने जब चुनी आपके लिए दवाई वो बढ़िया चुनी, पता चला पैरेलल प्रैक्टिस रन कर ली उसने वहां। सर बॉम्बे में इसीलिए डोज हम लोग देते हैं, हम लोग डिस्पेंसर को खाली साइक्लिक देने लगाते इसको अपने पे भी लगा देना कि हमारे साथ स्कूल में क्या हुआ, अगर हमको प्रैक्टिकली अपने पे लगाए तो डॉट साहब लिखा करते थे और जिसको बिठाते थे भाई तू असिस्टेंट तौर पे, तू ये डॉक्टर में एमएस सेल जी की बात कर रहा हूँ, वो उसी की कॉपी करके घर ले आता था, और बाद में पता चला कि हम सोच ही रहे थे कि इसको डॉक्टर साहब उसको रीवेरीफाई कर रहे थे चीजों को, प्रैक्टिकली इसको स्टेज को समझने के बाद ही वांट टू गिव टू अस, और उस उन्होंने किताब भी प्रिंट कर दी अपने नाम पे, और कई बार तो यह कि वो तो उस टाइम हमें समझ होती तो उसको जूट रस्म में खिला देते उसको। अब आप प्लीज समझना इसमें क्या होगा, ये सारे एग्जांपल्स हैं सोल्जर्स कैसे कट डाउन करते हैं, तो प्लीज समझना रूब्रिक जो है वो डिल्यूजन के अंदर है, जरूरी नहीं है ब्राइनर के साथ ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है, दिस इज हिज बिलीफ, वो ऐसा सोचता है कि उसके साथ शायद ऐसा हो रहा हो, एंड दीज एंग्जाइटीज एंड डिल्यूजन्स जैसे मैंने आपको दिया, एंग्जाइटी उसकी कॉजलेस है, आपको हैरानगी होगी कि इवन इट गोज टू द लेवल ऑफ सोलाइनम, अगर आप मर्फी रेपर्टरी में देखोगे ये रूब्रिक आपको मर्फी में मिलेगा, माइंड के अंदर वरी टेंडेंसी बिजनेस और वर्क इवन व्हेन प्रॉस्परस, यहाँ पे जहां सोलाइनम होती थी उस लेवल तक ब्राइनी आपको मिलेगी, वरी टेंडेंसी टू अबाउट बिजनेस वर्क इवन व्हेन प्रॉस्परस, आर्सेनिक ब्राइनिया लाइकोपोडियम एंड सोलाइनम, एंग्जाइटी क्या थी, एंग्जाइटी उसकी कॉजलेस थी, कॉज कोई नहीं है उसका, एंग्जाइटी अबाउट बिजनेस, एंग्जाइटी इन बेड एंड एंग्जाइटी कॉजलेस even when the business is prosperous or work is prosperous, हमारे को सिर्फ सोलाइनम बताई जाती थी, आप अगर मर्फी रेपर्टरी में उठाओगे चार दवाइयां हैं हमारे पास, आर्सेनिक ब्राइनिया लाइकोपोडियम एंड सोलाइनम। ये थोड़ा सा ऐसा लगता है क्या जैसे सल्फर डिलीजन एबंडेंस एवरीथिंग और उसको जीरो पॉवर्टी का नहीं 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 रहना, वो सर अलग स्टेज है सफर का, आप अगर पढ़ोगे वो अबंडेंस के साथ उसको फियर ऑफ पॉवर्टी नहीं आता है, फियर ऑफ पॉवर्टी एक स्टेज के बाद जाके आती है जब थिनिंग की फीलिंग आती है, जब तक सल्फर अबंडेंस की फीलिंग में होता है, वेल्थ की फीलिंग में होता है, वो फ्रिवलस होता है, रैक फिलोसोफर होता है, सब होता है, बट द मोमेंट थिनिंग स्टार्ट्स, जब उसको ये फीलिंग आने लगती है कि डिल्यूजन थिन ही इज गेटिंग, तब फियर ऑफ पॉवर्टी उसके आगे आता है, प्लीज समझना फर्क है दोनों में, इसलिए रूब्रिक में नहीं मिल रहा आपको सल्फर, जब अबंडेंस में पड़ा है तब फियर ऑफ पॉवर्टी सल्फर की फीलिंग तब नहीं आती है,
अगर आप डॉक्टर सहगल से पूरी जर्नी देखेंगे जो उन्होंने पढ़ाई है, जब वेल्थ में है तब फियर ऑफ पॉवर्टी इतना नहीं होता सॉलिड, जब डिल्यूजन, जब ये फीलिंग आ गई डिल्यूजन थिन ही इज गेटिंग, अब जो मेरा बैंक बैलेंस है वो कम होने लग गया, तब फियर ऑफ पॉवर्टी आता है उसमें। अच्छा आप समझ रहे हैं, पहले नहीं है उसके बीच का लिंक है, यही डॉक्टर सहगल ने लिंक दिया था कि सल्फर को बताया जाता था कि अबंडेंस है, रैक फिलोसोफर है, पैसे फेंकता है, लेकिन फिर भी फियर ऑफ पॉवर्टी है, वो कब आता है, जब फीलिंग आती है डिल्यूजन थिन ही इज गेटिंग। इसलिए जो किंग पिन रूब्रिक बनाया था डॉक्टर सहगल ने बनाया था डिल्यूजन थिन ही इज गेटिंग, जब पैसा, जब उसकी हेल्थ थिन होने लगती है तब फियर ऑफ पॉवर्टी आता है कि यार इससे भी गया तो क्या होगा, और वांट तक जाती है वो फीलिंग। जी और किसके डाउट थे? डॉक्टर वैशाली हैं, डॉक्टर प्रेम सिंह, डॉक्टर वैशाली लिखे जा रही है बट दिख नहीं रही मुझे, डॉक्टर प्रेम सिंह जी। हेलो डॉक्टर प्रेम सिंह गायब हो गए, डॉक्टर नहीं है सर, शान गिल, डॉक्टर गिल है, डॉक्टर रिले, मैं अनम्यूट कर रहा हूँ वो हो नहीं रहे अनम्यूट। डॉक्टर प्रेम सिंह हेलो डॉक्टर जी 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 बोलिए सर, वही क्वेरी था डेल्यूजन सोल्जर्स आर कटिंग हिम डाउन। ओके क्लियर, इज इट क्लियर नाउ? ठीक है, क्लियर नाउ, थैंक यू सर। डॉक्टर अब कुछ भी कर लो, ये हमारे इंटरप्रिटेशन, ये हमारे बिकॉज़ विजय मुश्किल क्या होगा, हमें इसको समझना है, मालिक तो लिख गए, हमें इसको समझ, हम शब्द ढूंढेंगे, और ड्राई ब्रायनिया क्या ढूंढेगा उसमें शब्द है, वो तो आंसर हेस्टली क्यों देगा, आपके आपकी दुकान पे आप होम्योपैथ हैं और पूछ रहे हैं यार वो पेनिसिलिन का इंजेक्शन मिलेगा, तो आपका यार जाया उसको बुलाया उसको बाहर से कह जा, नहीं ढूंढ लेगा सर केमिस्ट की दुकान का, यार मैं कोई केमिस्ट हूँ मुझे क्या पता कहाँ है, आई गेट माय पॉइंट। तो वो एक उसके करेक्टर में ऐसा छा गया, मैं हैरान हूँ कैसे मालिक ने उसको बिविल्डर, अब इसको डाल दो बिविल्डर थिंग्स पे, जब उसका अपना माइंड कंफ्यूज होगा, ऊपर बैंडेज लगी होगी, उसको सोच में एकदम डिलीरियम और डल स्टेट होगी, जिस अभी ना डलनेस नहीं है, ये डिलीरियम इतना छा गया है, बिजनेस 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 इतना उड़ गया, बोला सर इसको भुट्टी पिला दी गई उसकी माँ ने बचपन से, उसको ये पूछा सर मेरा फायदा क्या, इसमें मुझे क्या लाभ, सर आपको नमस्ते भी करके क्या मिलेगा, उसको और कुछ दिख नहीं रहा है, क्लियर है ये, अगर एक लाइन समझ गए तो। आज ये ब्रायनिया की अजीब सी जर्नी थी, मुझे लगा अभी भी बहुत कुछ पड़ा है, परफेक्ट है, बहुत कुछ बचा, अभी बहुत कुछ होल्ड किया है सिद्धांत ने, ठीक है जी, उसने अपनी मेहनत की थी, मैंने अपने हिसाब से सोचा, तो आप समझ सकते हैं काइंडली कब किस रूप में पेशेंट आपके सामने आ जाए और वो आपको इसके दर्शन करा दे, आज सामना हुआ है। चलिए थैंक यू आप लोगों का परसिवियर करने का हम लोगों के साथ, है ना, थैंक यू टू डॉक्टर जीतू बिकॉज उन्होंने बहुत एफर्ट किया है इसके लिए, ये दूर की मोहब्बत थी, बड़ी दूर की मोहब्बत थी, मुद्दत के पास सामने आई है, कब से कह रहा था विजय सर आप शुरू हो जाओ सर कुछ तो करो, आप लोग दूर बैठे हैं पहुंच नहीं पाते, सेमिनार अटेंड करते हैं ना, ये दूर की मोहब्बत है मुद्दत के बाद पास आई है, वादा तो नहीं कर सकता हूँ फिर भी उम्मीदों की कलियां मुस्कुराई, शायद कुछ बन जाए भाई हमारे बीच। यस सर जीतू रियली विजय बहुत थैंक यू वेरी मच, बहुत देरों से लगा हुआ था पीछे कि सर कुछ करो हम लोग नहीं पहुंच पाते, सोचो हम नहीं आ पाते, कुछ तो शुरू करो सर, कीर्तन ही शुरू हो जाएगा दूर से, चलो विजय लेट्स सी, मुझे किसी को बेटा इम्प्रेस नहीं करना है, मैं एक कोच हूँ, मैं ना सितारा हूँ ना मैं कोई स्टार हूँ, ना मेरा कोई नाम है, एक छोटी सी दुनिया में वो कोच बनना चाहता हूँ, तुम्हें हर जगह एक बार एक चाबुक लिए खड़ा हो, पता करे खड़ा हो जाओ निकाल के ला, वो मुझे दिखाए वो कला से एक शॉट मार के दिखाए जो मैं चाहता हूँ, ठीक है थैंक यू, अब सिद्धांत लेंगे, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच एंड थैंक्स टू डॉक्टर जीतू बिकॉज उन्होंने बहुत एफर्ट किया, बहुत तंग किया हमने जीतू को,
लास्ट मोमेंट तक हम बोलते रहे यार इसको ले ले। मेहता साहब आए नहीं, आए वो मीटिंग में रह गए? आए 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 सर, आए थे सर, आए थे 5:15 ही जॉइन डॉक्टर कमलेश मेहता। Okay. Jitu, on behalf of all of us, we are extremely thankful to you for taking all the pains and efforts. Thank you very much, Jitu. Thank you. I am doing all this thing only for one person. Dr. Sanjay sir, my father figure is there. और उनके लिए अगर वो मेरे को बोले ना प्राण देना है, मैं सिर्फ उनके लिए कर रहा हूँ। और उनकी मैसेज ओरिजिनल सबके पास जाने दीजिए, बहुत फर्क पड़ जाता है। हमने बहुत ब्राउनियां पढ़े। प्राण कैसे करेगा यार? हाँ सर, प्राण मेरे प्राण नहीं चाहिए, मुझे तू चाहिए। अब प्राण ले लिए तो मैं मर गया, मैं तो काम कैसे करूंगा? नो सर, आप मुझे जाने नहीं देंगे, मुझे पता है। एंड थैंक्स फॉर डॉक्टर सहगल सर, सिद्धांत सर, बिकॉज यहाँ पर आई हैव गॉट माय असिस्टेंट डॉक्टर विजय गुप्ता, इज गाइडिंग मी, हेल्पिंग मी। आई एम टेकिंग द हेल्प ऑफ ऑल सीनियर्स, बट ही इज मैनेजिंग ऑल द शो अलोन फ्रॉम देयर। You, in spite of the time gap, Dr. Siddhant sir, बहुत अच्छे से ये कर रहे हैं। मुझे तो बहुत लोगों को, मैं कुछ भी प्रॉब्लम होता है मैं सबको बॉदर कर देता हूँ, वो बेचारे किसी को नहीं कर पा रहे हैं। एंड रियली सर, मैं गोवा में सर, आपको डॉक्टर सिद्धांत गोवा में आई हैड प्रोमिस्ड कि आप जो भी है, जो माहौल है, आप उससे डरना नहीं, आपके अंदर है और हम जूनियर्स लोग आपके साथ है, हम यंग जनरेशन नहीं नहीं जूनियर सीनियर सर कोई नहीं, आप मेरे से बड़े सीनियर लोग यहाँ पे हैं। बात सीनियर जूनियर की बात है, सिर्फ मैसेज डॉक्टर सहगल का ठीक से लोगों को पहुंचे। यस सर, यस सर, दैट्स आवर ओनली मोटिव। बात आप देखिए, स्कूल के डॉक्टर ब्रजेंद्र सिंह, सी द स्पिरिट, उन्होंने मुझे खुद मैसेज किया कि मेरे को भी सुनना है, सी द स्पिरिट। ये स्पिरिट चला है शुरू से। सिद्धांत सर, आई सॉ हिम टेकिंग द नोट्स। आज आपने फाटक का जो अलग रूब्रिक लिया, I saw Dr. Bhupinder Singh, he was taking the note of that, which is really remarkable, कि उनको कुछ तो नया मिला आज, ब्राउनिया का और वो सर कर सकते हैं, और हम लोगों को लग रहा है कि हमको ब्राउनिया आ गया है। Dr. Singh, really it is appreciable. Yes, sir. आप जितने भी Dr. Singh, really appreciable. और ये जो आज रूब्रिक मिला है, honestly मैंने कभी सुना भी नहीं था। मैं सर, और यही फायदा हुआ, जब भी जैसे पढ़ाना था या करना था तो हमने बात हुई थी, मैं सारी रेपर्टरीज पे गया, वापस पाठक पे गया, मर्फी पे गया, बहुत सारे रूब्रिक्स मिले जो बिल्कुल नए थे। अभी भी इतने सारे रूब्रिक्स हैं, आप हैरान हो जाएंगे। मुझे आइडिया नहीं था कि उसमें भी पढ़ा हुआ है कि ऑल्दो प्रॉस्परस, हमें सिर्फ सोराइनम पता थी, ब्राइनिया भी वहीं पड़ी हुई है कि ऑल्दो द बिजनेस इज प्रॉस्परस, स्टिल ही इज वरीड एंड एंग्शियस अबाउट बिजनेस। इतना ड्राई है विजय, अजीब सी कहानी है, अभी तो हमने बंद कर दिया, इतना ड्राई है, उसको लगता है ही इज फास्टिंग, डिल्यूजन, फास्टिंग एज इफ इज नॉट इन डिल्यूजन, उसकी फीलिंग है कि यार वो फास्ट कर रहा है, यार मेरा ही कुछ नहीं, डॉक्टर साहब कोई फायदा नहीं हो रहा, बिजनेस निचोड़, पैसे ही वापस नहीं आ रहा, इतना अच्छा, इसलिए वो इतनी इच्छाएं हैं। अब वो किसको क्या बताया, बोला यार तेरा इतना बढ़िया बिजनेस है, बोला तेरे को क्या पता यार, तो रूब्रिक वो क्या बना हुआ, वो भी इसी पढ़ा फाटक में, फास्टिंग एज इफ थी, उसमें ब्राइनिया, आर्सेनिक, इग्नेशिया, पल्स, कॉकुलस भी है, कमाल की फीलिंग है कि उसको भी लगता है फास्ट कर रहे हैं, और साथ में ग्लूटिनी है, अब खूब चाहिए जिससे उल्टियां तक हो जाए, और फिर भी लग रहा है फास्टिंग है, फास्ट कर रहे हैं। तो we'll try our best जितना possible हो पाएगा to continue this, because I don't know कि कितना हम लोग इसको continue कर पाएंगे, because मुश्किल होता है, and let's see, and सब पूरा recording है हमारे पास, and I'm trying to put this all on YouTube so that everyone can access it afterwards also, जो session पहले का भी हुआ, and let's see how things work out, until then all the best. आप प्लीज अपना जो भी फीडबैक होगा प्लीज गिव टू डॉक्टर जीतू, ही हैज ऑलरेडी मेड अ ग्रुप, आप वहां लिखेगा, एंड लेट अस नो हाउ वी कैन मूव दिस सेशंस इन द फ्यूचर। थैंक यू इनकी डिजायर्स को मतलब क्या है, बिकॉज़ नेचुरली शॉर्ट कमिंग हूं बेटा, कुछ भी बनता है कभी परफेक्शन तक पहुंच नहीं पाता है, बहुत सारी इसमें त्रुटियां होती हैं, और मैं कोई हम्बलनेस नहीं बोल रहा, हालांकि इसका रूब्रिक एक वो भी है, हम्बल बहुत है, ह्यूमिलिटी है, egotism और वहाँ से उठा लिया कि उसमें ego थी, उसमें humility थी। Thank you
and thank you sir. About the future sessions. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.